Thank you. Friends, my name is Ravi Kant, and on behalf of CSTS and a group of listeners that have gathered around us, and we meet every now and then to discuss the history of film music. We have, while we discussing this informally and also sometimes formally, and some of the recordings are already available on the net on our channel, we decided that we will now start a kind of formal discussion, series of discussions on the early film music. Sudhir Kapoor, and Bakshesh Singh, who's sitting right behind us, we decided that we will start this this month, this series, where we will focus on a whole lot of things that we don't know much about. And we have decided to invite a lot of people who have been working with archives that are not in the public view so far. We do know only superficially about this period. So this early period is what we mean when we talk about the coming of the talkies. And before that, Parsi theater, which is known as several, you know, by several other denominations, Western theater also, in Dr. Narendra Shrimali's, term. We thought that because there's so much of continuity between this theatrical tradition and cinema, which came into being in the 1930s, especially the talkies, why not start with the tradition, which is the tradition of Parsi theater, which was still very prominent in the 1930s. Discussed this, and we decided that there is no better person than Dr. Narendra Shrimali, who's an associate professor at MS University Baroda. But what he does in the university has got nothing to do with what he is going to do today, which is he's going to talk about Western theater, its various traditions, and its impact influences on cinema towards the end of his lecture. I will, without much ado, I would invite him to start this series. But in future, we are going to invite Mr. Sanjeev Tawar, Atul Goralia Saab, and several other. Anup Goralia Saab. I'm so sorry. And Kushal Gopalka. We have already some names listed. And we'll see whosoever is available in a particular month. This will happen every month. So let's start with Dr. Narendra Shrimali and on theaters of Western India, traditions and influences. Thank you. Thank you. Thank you very much. I am delighted to be here, and I thank Kapoor Saab and Raviji for inviting me over here. And I would be discussing the traditions of the theater that developed in a western part of the India during the mid of 19th century. So I am requesting Kapoor Saab to share the presentation. Friends, here, there is a little confusion that is prevailing amongst the researchers, the historians, and many academicians, because there are so many terminologies available regarding the theater. In our Gujarati, we call it as a old professional theater, Juni Rangbhumi. Somewhere it is called the Parsi theater. Somewhere it is called the Parsi Urdu theater. But when I started studying the theater, I found that there is a misconception. Because if we talk about the Gujarati theater, the term that has been used extensively since last more than 100 years, that is itself is a confusing.
I asked this question to many of the great persons who were involved in a research, writing, and of course the history documentation of the theater, particularly Gujarati. I asked them, what do you mean by the Gujarati theater? Is it a theater that was performed by the Gujaratis? If it is so, I can name so many people who were not Gujarati, but still contributed significantly onto that stage, on that theater. My next question was, do you mean Gujarati theater means a theater performed in a Gujarati language? Then there were also Parsis who were using the Gujarati as their language of a performance. Then I asked last question, do you mean Gujarati theater means the theater belonged to Gujarat? Then where was the Gujarat before 1961? So there is a confusing understanding. Actually, when I studied in detail, I realized that it is rather injustice to call any theater by the sole or individual name of the Parsi theater or a Gujarati theater or a Marathi theater. In the mid of 19th century, that is in 1850s, when this tradition started developing, it developed in such a way that there was a free and very wonderful interactions of the different theatrical traditions in terms of the concept, in terms of the story and whatever the content, in terms of the artist and the contributors, and of course in terms of the you can say the influences on the music. So actually we should consider this as a theater that prevailed from 1850s to 1950 approximately in a western part of the India, and that significantly contributed to the development of the Indian cinema. So my focus is today's is a theater of western India, in which majorly we are considering three traditions: theater tradition that was developed by the Maharashtrians, Parsis, and the Gujaratis. Let me tell you once again, this is a very vague kind of identification. We cannot separate them out, but just for the understanding, with reference to the conventional terminology to which we have been acquainted or acquaintance till now, I will use them somewhere, but to my opinion, it is not correct. Now, there are so many things that we need to understand when we talk about the theater of the Western India. Yes, sir, please share the PPT. And so if you see, the theater in India began in the Sanskrit period. The theater that was in an ancient period, that was a great rich traditions. And perhaps so many people are knowing better or more than me. But when it comes to the 18th century and 19th century, the Britishers, they played an important role in laying the foundation for the theatrical performances. In the initial days of the Britishers' stay over here, that I'm talking about the the British governing era, in a East India Company period and up to 1858, the Britishers were in India, and it was a period when there was no other medium of entertainment available to them. They used to spend their time. Either in sports or some social gatherings, and by the performing some Shakespeare and other plays. So probably this was the only thing available to them. And again, in India, for them, as the westernized country were having the setup for performances, it was not available. So they built the some theaters and they started using it. This, all the things are better known to all of you than me. Now I am coming to the how the traditions played a reference role for the development of the Indian theater, particularly in a western part of India. I will be using many soundtracks to illustrate what I speak.
And for that, I have used many soundtracks which are almost 90 to 100 years old. So I request all of you to bear with the quality. Please, next slide, Sudhirji. Fine. So we'll quickly go through the some of the historical aspects very quickly. Okay, next, sir. Next. Okay, now what happened? The Sanskrit tradition theater that felt some kind of a decline because of the certain incidents or happenings. And the important amongst them were like this, the invasions of the outsiders, then lack of the support to the theaters, then social customs and dominance of the philosophical concept of the bhakti cult. In fact, if we see later on, many of these, for example, the lack of the support, later on we find that the theater that developed had a very good patronage and support from the elite class of the society, particularly Jamindars and Rajas, kings. So British soldiers of the Bombay had developed a theater, and particularly when we talk about this theater, it's a structure around 1750, and they started playing the English plays. And this theater was not available to the Indians. Next. By 1810, it was highly used for the theatrical activity. Okay. Now see, the first person we come across in this history is a Vishnudas Bhave. So when he came to India, when he came to the Bombay, please next slide. Yeah. So when he went to the Bombay, then he had no availability of any place for a performance or a sharing his thoughts in terms of the plays or a theatrical activities. So this particularly created a kind of a thought in the minds of an Indian that we should have some kind of a vernacular setup in terms of the concept, in terms of the content, and also in terms of the how we perform. Next. So during this entire period of the early British play theatrical activities, the theatrical activity developed and established to some extent, and only English plays were staged. In 1853, Vishnudas Bhave started the Marathi theater. Okay, so these are the known stories. Next. So this was a beginning of a professional theater. See, later on, in a beginning, or let us say after the first quarter of the 20th century, particularly in a Gujarat region to which I am much familiar, the theatrical activity also took a shape of a form of a amateur theater. But right now what we are talking about is a professional theater, Dhandadari Rangbhumi. So Vishnudas Bhave's attempt was started in 1840s. Okay, and they had a inspiration or a references of a Jan Natak or a Yakshagana and a Bhagavat Mela traditions. Next. So Bhave himself, in one of his writings, has explained that his references were derived from the certain prevailing traditional, the setups, and that becomes a kind of a main fundamental guideline for shaping up the theatrical performances what he planned, because he had no other things available for the reference. Next. So when we talk about Bhave's contribution, immediately we can see that his performances, and particularly the British period, you can say the community's activities, inspired Parsis to develop certain theatrical activity. Next. So in a Parsi theater, we can see that within a short period, that is within a few years, in 1850s, you can say the Parsi, they started performing the plays. Basically, they were Gujaratis. They were speaking the Gujarati. Actually, what they speak is not the Gujarati. Actually, the dialect of the Gujarati. So I call it as a Parsi Gujarati. So that was one of the dialect of the Gujarati, which started around in 1850s. Parsi people started. And by 1870s, they had an idea of staging the plays in the Urdu language. So in 1871, Dadi Patel was the first person who staged or attempted to play the plays in a Urdu language. Next.
So by the turn of the 20th century, we can see there were some traditions which were distinctly prevailing. That was a Parsi Gujarati theater. Parsis were performing in a Parsi Gujarati language. Then Parsi Urdu theater and also the Parsi Hindi theater. Next. Now, inspired from the atmosphere of each such performances, one group was established. That was a Young Bombay. And they performed the some Gujarati plays. So this activity started in 1853. It developed and ultimately resulted in a development of the Urdu theater. And later on, you can say that they also contributed significantly to the Gujarati theater. Next. The performance of this period, if we see, they were very much inspired. The Parsis themselves are very much influenced by the westernized lifestyle. And in fact, the music was not given that kind of a respect that is an integral part of the theater or the play storytelling. So basically, the music in this period was not an integral part, but it was presented in form of a concert, either in the middle or at the end of the play. So all the artists used to sit down and they used to sing the songs. It was not like that the play is going on, the story is going on, and that character is starting singing, and the song is a part of the story. Next. So in earlier few decades, Parsi drama stage were mainly in a Gujarati language, what I said. And the major poet of the Gujaratis, they also noticed this. And some of the very great names I can quote over here. Dalpat Ram was a great poet. Narmad, who is a revolutionary poet, the very first person to prepare the dictionary in the Gujarati, write the autobiography in the Gujarati, and so many things. So they contributed to the development of the pure Gujarati theater. Next. So when we are seeing all these things, around 1870s, the concept of musical drama emerged. See, on one side, Parsis were considering the music as not an integral part of the theater. But by 1870s, something happened, and people started thinking of having the entire play performance in lyrical way, in a musical way. Okay. So in 1876, Dramatic Performances Act was introduced. During and around this time, Gujarati theater was started. So Gujarati theater. In recent days, one place is in a news, that is a Morbi. Morbi is in very much in news. You will be happy to know that the Morbi was a birthplace of the Gujarati theater. The two brothers, Vagji and Moolji Asharam Uza. I can quote over here, the top image is a Vagji Bhai, who was the elder brother, and the bottom is a white turban, that is a Moolji Asharam Uza. These two brothers, they were Srimali Brahmins. So I am also related to this some way, directly or indirectly. So they established one theatrical company called Morbi Arya Subodh Gujarati Natak Mandali in 1878. And they started performing the theater. Let me tell over here something. Please wait, Kapoor. Morbi Arya Subodh Natak Company was a major natak company, and it has a very significant contribution in a multiple of ways. One of the very important aspect of the theater, that it was a medium of mass communication. It is even today also. Even the cinema is a very strong medium of mass communication. But it influenced the mass to such a great extent that people were motivated so much. There are incidents in which the plays have positively impacted, highlighted the social injustice and the customs which were not good, like the dowries or a child marriage or so many other things. But at the same time, so many ethical narrations were also there that influenced the society very much. Let me tell you that one of the very great play in the history of the Morbi Arya Subodh Natak Mandali, that was around 1880. It was on the Satyavadi Raja Harishchandra.
And Harishchandra's character, as we all of yours knowing, is a the person who is sticking to the truth. He always used to speak the truth. And when this play was staged in Saurashtra, amongst the audience, there was a small boy of a 10, 11 years, Mohandas Gandhi. He saw this play and he was influenced so much that it is being said, and somewhere it is also mentioned in his autobiography, that you can say whatever the character about speaking the truth, always speaking the truth, that developed in him after seeing the play of the Modji Bhai and Vakji Bhai Ojas. Please, next. So now we will see the regional influences. Friends, you can see here one map. Now this map is very important to understand. Actually, when we see the scenario of the political setup in India in 1850s, in 1857, the first our mutiny that was failed. And after that, the company, you can say the Shasan, the East India Company's rule ended, and the British rule, the Queen Victoria rule started. So the very first thing happened after this, that was the introduction of the postal services. Now, during those days, the postal services was carried out on the camel, with the help of a camel troops. People, the postmen used to travel and they convey the post. Now, this was a first attempt to integrate, to coordinate the society. Because before that, the society was so much scattered, Indian society. But of course, this was not so effective. In later 1858 or so, during that only, I may not be exactly remembering, the railway started between Mumbai and Thane. Okay. Around 1862, there was an influence of the civil war. And it resulted in a price hike, inflation. And that also created some sort of an economic impact on the Indian society. Now, around 1865, what happened? That the railway line, BBCI, Bombay, Baroda, and Central India, the BBCI extended that railway, their railway, up. For the economic activity and trade between the major cities like the Bombay, Delhi, and even the some parts of the Gujarat. But they were not connected. So the only connection was from Bombay to Surat. That was only a considerable distance which was needed to travel by walk. That is from Surat to Vadhwan. And from Vadhwan to Bhagwa Dandi, one had to travel by sea route. And again from Bhagwa Dandi to the Saurashtra by the walking only. That was the only available option. Around 1872, Maharaja of Bhavnagar. See, there are so many great roles by these visionary people, the kings particularly, rulers, that has played in our society. So Maharaja of Bhavnagar thought that there should be something to connect the people. And he talked to the BBCI authorities and he said that to extend the railway line up to Bhavnagar, he is ready to pay whatever expenses are required. And at his own cost, he extended the railway line. So you can say by the 1875 or so, or let us say latest by 1880, the Saurashtra was well connected with the Bombay and again with the some other part of the India. And this has resulted in a free and you can say the larger scale exchange of the economic activities and even the cultural activities. So this region in a map, what you can see here is a map of a Bombay presidency. This region is covering, you can see, that is a wide range of the people speaking multiple of language, containing many traditions. And all these traditions influenced each other, and the theater that developed ultimately made the foundation for the development of the cinema. Next. So Parsi and Gujarati
used to tour well around the country. Later on, we can find that the people are, the troops were moving from Saurashtra to the Rangoon to the Calcutta. So how they must be touring? Today morning, I was just talking to the Kapoor sir that when these people were touring, they were not touring in a two or three persons only. They were moving in a 200, 300 people carrying so many luggage and so many things. Next. So with this background now, please next. So what happened? Because of this development of the communications and the transportation, different parts of India got connected, and even the troops of the play started moving to the different parts of the even India and abroad, up to the Burma and Rangoon. That shows that the audience was there. Suppose the some persons or theatrical company is going with the 200, 300 persons or artists with up to Calcutta. That means in Calcutta, there was a enough audience to appreciate, understand that play. So when we study the theatrical activity of this early period, we should consider so many points. Important amongst them are role of the kings or the rulers in patronizing the activity, then influence of the rural folk traditions. For example, there are so many examples where the Gujarati Garba folk style is used in the compositions of the Marathi Natya Sangeet, and the Lavani is used in a Gujarati. Then socioeconomic status and the state, you can say the conditions of the society, literacy level, and the political scenario. Next. There were so many communities that contributed to the development of this theater. I am having right now the list of the communities who contributed in a Gujarati theater, but similar kind of situations were prevailing for other also. Next. So now we will see why we need to study this old professional theater. What is the speciality? The major speciality was, you can say, the glamorized scene, scenery, backgrounds, and the curtains. Even the there are kinds of legends. Of course, they are not legends. I have heard from the persons who have, or their, you can say, the fathers or grandfathers have actually acted on the theater, that there were actually wars were fought on the stage. Horses and elephants were brought to the stage. We cannot think of this giant scenario. And in reality, one life or you can say the life was being lived on the stage. And that was a very gorgeous setup. Here, I have taken some of the examples of those days, you can say background scenes, setups. I remember one here, Gujarati name painter Rangil Das, who was so skilled in his painting that when he painted the 3D image of the back screen, then many times people used to get confused whether there is actually the way or not. He was a very famous and very skilled in that. Next. So these are the certain images. Fine. The another, it was a kind of a huge setup, wearing number of people. Here there is a Parsi theatrical company, Baliwala theatrical company's group photograph is there. You can see here, these all people consisting of course, in a Parsi, the lady started at a very early period, came on the stage. Even the kids were there. And again, you can see here that all these people were having the, they were staying together for a number of months. They were eating together. They were having the same kitchen, sharing the kitchen. So these all things were very unique, because it also played a very important role in, you can say, the unifying the society. Because it was the days when the caste systems and you can say the upper caste and lower, and so many things were very rigid mindset was prevailing. But the theater, it was a bit relaxed. It is seen that so many people of the different, you can say, the level of the societies and the regions and the caste and the community, they came together and worked for the same cause. This is the Urdu Theatrical Company photograph. It's a Ripan Theatrical Company's artist. Those who can read Gujarati text, it is written here. Fine. So now we'll talk about the music in the professional theater. Music was one of the very
powerful, strong medium and a part of the old theater. Now, what was the characteristics of those period songs? Now I will just focus this by considering the examples or a case study of the Gujarati theater only, but more or less this was also applicable. More or less I'm using the word. This was applicable to the other theaters also. Please, next. It's not coming. Okay. So, next. So, there are certain characteristics of the old period songs. The very first characteristic is a large number. Many plays of the early period were having the 80 songs, 90 songs, 100 songs. I am having the opera books of those period, which contains 50, 60 songs are very normal. The second characteristic is a immense popularity. These songs were very immense popular. I'm going to state later on one song. Let me tell the incident about it right now. That was a song in a play of a Jaishankar Sundari, in which he played the role of a Dudhwali, milk selling woman. And the song was a Koi Dudh Leo Dil Rangi. And this song became so popular that one of the textile company printed the text, the song line on the border of their saris and dhotis. And it became so popular that pura unka stock, matlab bilkul khali ho gaya. Itna popular just because of that song. The third characteristic is a varieties in the types and subjects. There were songs which were addressing to the national sentiments and the social customs and the love and spiritualism, so many things. In fact, it was a kind of a tradition in those days that great literary persons used to consider the theater songs as of a substandard quality. Okay, but there were songs which were having a very high caliber and qualities of the instance of the spiritual and philosophical content. Next. Fourth characteristic is their abhivyakti, the power of expression in a simple language. So many things, so many great things have been said in a very simple language, and that educated the society. Next. Then the fifth characteristic is a natural beauty of the truth without any attempt to use the difficult language. Bahut saral tarike se, satik tarike se, jo cheez kehni hai, wo kehni. Next. And the sixth characteristic is a non-documentation. Iska documentation hua nahi hai. Main bahut kuch kaam kar raha hu, lekin main akela kaafi nahi hu. Aap sab log jude. Next. So one important factor that Gujarati theater music is a equally rich poetry. अब कैसी बात है वो मैं आपको बताता हूं. Amongst the theatrical tradition of the western coast of India, Gujarati theater was the only theater. Earlier, I used the word to some extent, more or less. क्योंकि अगर आप मराठी थिएटर देखोगे तो उसमें काफी अच्छी कंटेंट पोएट्री होती है, लेकिन उसमें क्लास उसमें गायकी संगीत अंग का प्रधान है. कभी वन ऑफ माई प्रोफेसर फ्रेंड हु हिमसेल्फ इज अ महाराष्ट्रियन, मैं तो शायद इसके बारे में बोल नहीं सकता, तो वो मुझे बताते थे कि कई पद मराठी नाट्य संगीत के ऐसे हैं जो शायद आपको उसके काव्य रचना या इसका लिरिक इतना समझ में ना आए या इतना अच्छा ना लगे, बट दैट वॉज अ वेरी गुड कंपोजिशन, दैट इज बाइट इन टर्म्स ऑफ द क्लासिकल म्यूजिक कंपोजिशन. बट इफ यू सी द गुजराती थिएटर, तो उसमें बहुत सारी रिच पोएट्री थी एंड बहुत सारे कंटेंट भी इंपॉर्टेंट था. नेक्स्ट. So very first noted and writer of the Gujarati theater was a Keshav Lal Adhyapak, who was basically the teacher and a scholar of Sanskrit. So he's writing his poetries. They are very rich in a you can say the aap agar usko dekhoge jisko bolte hai chhand shastra na pingal. Haan, to pingal shastra ke drishtikon se bhi wo bahut hi achha hai. It is also coming out to be the high ranked on that parameter also. Next. The theater owners and even the music directors, even the writers, they were very highly knowledgeable in a music. I will tell you one interesting example over here.
that one day one young boy, he was seeking a job in a theater. He had a very wonderful voice, and some of his known person said that, oh beta tere awaaz bahut achhi hai to tum theater mein le lo, kuch paisa bhi milega, acha hai, dikhta bhi acha hai. So he said, but sir ji, I'm not knowing anyone how to approach the theater person. Well, I know one person who is owner of the great Gujarati theater, and I will introduce you to him. When you just convince him, he will aapko naukri pe rakh lenge, kuch na kuch role de denge. So that person took that boy to the malik of the Gujarati theater, and it was a afternoon period, maybe 1 p.m. or 1:30 p.m. And the seth, because the malik, he used to call as a seth. So seth just had finished the lunch, and wo apne paan aur sopari lekar ke jhule pe baithe the. So he was just swinging, and that fellow came with the boy. And that seth ji, he was at the third floor on his building, on his house. Third floor pe baithe the aur paan kha rahe the. And that fellow came and said, sir, said ji, ye ek ladka hai, bahut acha gaata hai, aap suno aur usko kuch kaam pe rakh lo. So that said ji looked at boy and said, what is your name, from where you belong to, aisa kuch pucha. Bole, do you sing? Bole, yes. Bole, I can sing something for you. And bole, aisa karke ladke ne gaane ki koshish ki. Said, well, no, don't sing here, go downstairs on the ground floor and sing. He was at the third floor. तो वो नीचे गया लड़का तीसरे मंजिल से, वहां जाकर उसने गाना गया और उसने बोला, हाँ, can I hear it? Yes, his voice can reach to the third floor, so he is good for the theater. So this sort of the you can say the insights and so many things, even for the owners, many of them people. Let me tell you one another thing. There was a great company, Gujarati theater company. I'm talking of a 1930s. It was a let me tell you friends, kuch cheeze aise bhi aayegi baat karte jo mere schedule mein nahi hai, fir bhi aa jayegi. Ravi ji, aap mujhe kshama kare. to ek company thi, Arya Naitik Natak Samaj, 1930s ki thi. No, 1920s se lekar se 10 se lekar ke thi wo. To usme uske malik the, uska naam tha Nandlal Shah, नकुभाई शाह. और उनका लड़का था नंदलाल, और वो नंदलाल छोटा सा मतलब डेढ़ दो साल का बच्चा था. और उस समय उनके साथ बात करने के लिए, स्टोरी सेशन के लिए, उनके कवि थे, ऑथर थे ना, रघुनाथ ब्रह्म, बट वेरी वेल नोन पोएट, रस कवि के नाम से जिनको जानते. सो वन डे रघुनाथ भाई वेंट टू सेठ जी हाउस टू डिस्कस सम ऑफ द ऑफिशियल मैटर, मे बी सम स्टोरी और समथिंग. और बात कर रहे थे, ही वॉज थिंकिंग ऑफ राइटिंग सम सॉन्ग. और वहीं पे घुटनों पे वो बच्चा खेल रहा था नंदलाल. तो लुकिंग एट हिम, ही रोट मोहे पनघट पे नंदलाल छेड़ गए. एंड दैट वॉज यूज इन 1918 छत्र विजय. आई एम हैविंग दैट ओरिजिनल रिकॉर्ड ऑल्सो, ग्रामोफोन रिकॉर्ड, एंड इट्स अ वंडरफुल कंपोजिशन विच वॉज लेटर ऑन यूज इन अ मुगले आजम. And in fact, Shakil Badayuni's name was credited earlier. Then court case hua, ye sab to aap mere se behtar jante hain. But the Nandlal name came from the son, kid of a malik, seth of a company. Okay, fine. Next. So, theek hai, aap jaane diye kuch. Bahut sare music directors the, who played a very important role in a shaping of the music of the theater. Please. इन गुजराती थिएटर, पिछली स्लाइड में जो मैं आपको बता देता हूं, एक थे पंडित वाड़ीलाल नायक, हु वाज़ अ चीफ डिसाइपल ऑफ द पंडित भातखंडे. आपको पंडित भातखंडे के डिसाइपल्स के नाम देखोगे, सबसे पहला नाम आपको याद नहीं आएगा. सबसे पहला नाम ये है पंडित वाड़ीलाल नायक. उसके बाद ये सब आते हैं, ये ओमकारनाथ जी, नारायण राव व्यास, विनायक राव पटवर्धन, वो उनके बाद आते हैं, ठीक है. और एक थे पंडित दलसुखराम जी. पंडित दलसुखराम जी वॉज अ मोटिवेटर ऑफ द मूलजी एंड वगजी भाई ओझा, हु स्टार्टेड मोरबी कंपनी. एंड ही वॉज अ चौमुखी गवैया. वो इतना गाते थे, मैं आपको बताऊं कि उसके बारे में ब्रिटिश पीरियड समय में, उस समय के एक देर वॉज सम वेल नोन सिंगर डैम क्लेरा, बट आप नेट पे ढूंढोगे तो बहुत सारे उसके बारे में मिल जाएगा. शी वॉज अ वेरी फेमस म्यूजिक क्लासिकल सिंगर ऑफ अ वेस्टर्न म्यूजिक.
he traveled India, and she wanted to, she's the travel Indians wanted to study the musical traditions of India. And after traveling the different part of the India, she concluded there is nothing much like the voice culture in the Indian music. Of course, this is very wrong kind of a perception, but she concluded like this. She had a perception like this, and probably towards the end of the her travel, her tour, she reached Saurashtra. अब मैं और एक बात आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि हमारे बहुत सारे लोग जो rulers थे ना, kings और राजा, वो बहुत visionary थे, लेकिन उनसे भी ज्यादा contribution होता था उनके दीवान का. बहुत सारे लोग राजाओं के जैसे दीवान थे या उनके मंत्री थे जो ऐसे विचक्षण थे कि जो काफी सारे इतिहास में उनका, अब शायद उसके ऊपर हम नहीं जाएंगे, उनका बहुत सारा कॉन्ट्रीब्यूशन थे. तो हुआ यूं दैट शी विजिटेड द प्लेस वॉज, आई माइट बी मेकिंग सम मिस्टेक, सम जामनगर और समवेयर, एंड शी स्टेड देयर. एंड एट दैट टाइम दलसुखराम जी वॉज अ कॉर्ड सिंगर एट द कॉर्ट ऑफ द भावनगर. So when her, whatever she believed, when that was brought to the notice of the Jamnagar, where she came, maybe Jamnagar or somewhere. So Maharaja thought that, yeah, this is a wrong image, perception is carrying. She is carrying with her. So Maharaja said that, madam, you should listen Dalsukram ji, and I can arrange his concert for you. You stay for a few days. Bole, yes, I am here. Then overnight, जैसे बोलते हैं ना, कासिद को घोड़ा लेकर के दौड़ाया. सो किसी को दौड़ाया और वो बंदा गया भावनगर एक लेटर लेके कि आप लोन पे दीजिए एक नाइट के लिए दलसुखराम जी को. और पंडित जी वॉज ब्रॉट टू द कोर्ट, एंड व्हेन ही सैंग, दिस इज प्रिंटेड इन द लंडन टाइम्स और समवेयर इन अ वेरी ग्रेट न्यूज पेपर ऑफ दोज डेज, एंड द टाइटल वॉज अ लायन रोरिंग. उसको ऐसा लगा कि जैसे एक सिंह गर्जना कर रहा है, ऐसी उनकी गायकी थी. He was a so good singer that in 1910 Maharaja thought, अब महाराजा भावसी जी, you must be knowing the great, some of the great kings of India, उसमें से एक महाराजा भावनगर थे. तो उन्होंने बोला कि यार इनकी आवाज तो रहनी चाहिए. So he managed special private sessions of the gramophone company, and in 1910 his few recordings, some 18-20 recordings were taken at the cost of Maharaja's arrangement, and these records are available with me. But Dalsukram ji, he acted, composed music in Morbi company for few years, but around 1890 he left the theater, and then he's only sang the spiritual compositions. Let me tell you one more thing. In 1940s, there was a musical conference. मैं इसको आप लोगों को इसलिए बता रहा हूं कि दलसुखराम जी के डायरेक्ट डिसेंडर्स में से मेरे साथ में नजदीक में रहते, उनके साथ मेरा 25-30 साल का उनके ग्रैंडसन के साथ रिश्ता रहा है. ही पास्ड अवे जस्ट 2 years बैक. तो काफी उनके फैमिली को मैं जानता हूं, काफी चीजें मुझे उनके फैमिली में से मुझे मिली है, ओरिजिनल चीजें, ग्लास नेगेटिव्स और बहुत सारे फोटोग्राफ्स और सब मिला है. तो दलसुखराम जी, मैं क्या बता रहा था, हाँ, म्यूजिकल कॉन्फ्रेंस. तो ये जो म्यूजिकल कॉन्फ्रेंस था, अब कुछ मेरी गलती हो सकती है, लेकिन एक कॉन्फ्रेंस था जिसमें दलसुखराम जी, हु वाज बोर्न इन 1864 और सो इन 40s ही वाज ऑलमोस्ट 70 इयर्स ओल्ड, एजेड पर्सन, और उनके बेटे थे वासुदेव जी, बोथ पार्टिसिपेटेड, एंड इन दैट great people, Omkarnath ji and so many great people, they also participated, Bhaiyas Khan, others were there. And the gold medal was won by Dalsukram ji, and the bronze medal was won by his son. So this was a kind of a singing of great persons. That I will let you know, thoda sa mujhe dekhna padega, main uska articles aur sab bhejunga. Yeah. 40, 42 ya 44 ka hai ye. I think in 45 he passed away. Dalsukram ji passed away in 1945. Next. So, classical music was the main base or the foundation in earlier days. Theek hai? So, it was attempted during those days
अब सिर्फ इतना ही बताया गया है हमें कि जो पहले के अंक थे द इनिशियल एक्ट सॉन्ग्स वेर कंपोज्ड इन ए पूर्वांग रागा एंड द लेटर एक्ट प्ले सॉन्ग्स वेर कंपोज्ड इन ए उत्तरांग रागा. लेकिन ये तो काफी जनरलाइज है, उसमें कौन सा रागा. सो देन आई स्टार्टेड स्टडिंग द फैक्चुअली मीन्स एक्चुअल ग्रामोफोन रिकॉर्ड और उसको सुनो एंड एट द सेम टाइम आई कुड फाइंड द कंपोजिशंस इन टर्म्स ऑफ द नोटेशंस इन ओल्ड बुक्स. तो ये सारे नोटेशंस को कंपेयर किया और इन रिकॉर्ड्स को सुना एंड दैट स्टडी आई कैरिड आउट इन अ मजलिस फेलोशिप इन 1999. माय बुक वाज पब्लिश्ड इन दैट फैक्चुअल स्टडिंग. आई कंपाइल्ड प्लीज नेक्स्ट स्लाइड दैट व्हिच वर द प्रोमिनेंट रागास व्हिच वर यूज्ड. ओके सो नॉर्मली इट इज रिटन इन अ टेक्स्ट that the first two extra songs were composed in a ragas like the des sarang mand purvi hindol malkos arbasant etc. next and the later acts ragas used were the hanskinkani malshri khambavati asauri jogya the later part late night because the plays used to performance used to take up to the whole night. next so when I factually studied, next, I compiled a list of the prominently used raga. Next, please. So commonly used ragas were the Bhairavi, Bhimpalasi, Mand, Pahadi, Pilu. Next, less commonly or a combination of the some of the ragas we are finding, and that is sometimes unusual. Next. That is a Chayanat, Kalingra, Jaunpuri, Asa. Next. So these were the some of the music directors of those period. And these many of these people, they also worked for the Urdu theater, Parsi theater also. Friends, let me tell you over here, although I'm talking about the theater of Western India, I would be speaking less for the Marathi theater and of course little less for the Gujarati theater also, because for Marathi theater so many things are known. Next. Now Pandit Vadilal Nayak, who was a chief disciple of the Bhatkhandeji, he attempted a novel experiment. He composed 13 ragas songs in a 13 ragas in a single play. So these ragas he used were Mand, Des, Bhopali, Jilla, Kafi, Chayanat, Bageshri, Malkos, Bhairav, Jinjoti, Hamir. See the varieties and spectrum. Next. So he used basically these 4-5 tals for composing these, which were very much is required in a storytelling on the play. Next. So now we will come to the gramophone recordings and we'll listen some of the wonderful things. So gramophone recordings of the late 19th century and early 20th century reveals that of course the gramophone record came in India in 1902. But fortunately we are finding the recordings of the plays of 1890s also. Yeah, so of course the record is released in 1902 or 5 or 7, but the composition is of 1890, 1880 or so. Here are some examples. See, this is 1890s song of a Morbi company's Chandrahas. Next, this is Dalsukh Ramji. This his only later age photo is available, and this is one of his record, which you can see here at the bottom. You can see we cannot zoom it from the Maharaja permission, Maharaja Bhavnagar. Maybe someone can read it out in the bracket below. From the staff of His Highness Maharaja Sahib of Bhavnagar. Costly affair, which was not possible for an ordinary.
speak on a H1 record for hours, but today is not the time for that. These are the some of the Urdu theater. These are 1920s? No, these are 1957-8 records. Before this is, I am telling you one story about this. Ravi, you have to tell me a little bit. This record is the last one. Last one. Can you see? The cursor is not. Yes, last one. Okay. Yes, James Opera. Okay. Now, Gohar Jan ka discography is. Yes, Rene Ji. Just this is the slides. Show it, sir. Sudhir Ji. वो रिकॉर्ड दिखाइए. हाँ बस, इट इज अ 712 रिकॉर्ड नंबर 712. ठीक है. अच्छा अब मैं आपको बताता हूं, ऑल ऑफ यू मस्ट बी नोइंग माइकल किनियर. ओके, माइकल किनियर ने शायद 90s में गौहर जान की डिस्कोग्राफी कंपाइल की थी. सो एट दैट टाइम इन द डिस्कोग्राफी ही हैड सो मेनी लाइक स्पेसेस जो कि इनको इंफॉर्मेशन नहीं मिली थी. ही समवेयर मेंशन इन द रिकॉर्ड न्यूज जर्नल दैट इट इज हर्ड दैट गौहर जान वाज आल्सो रिकॉर्डेड फॉर द जेम्स ओपेरा रिकॉर्ड एंड दिस इज ऑफ 1904 सिंगल साइड रिकॉर्ड. 1904 की है ये. तो उसने अपील की थी, किनियर अपील दैट कैन समवन प्रोवाइड इलस्ट्रेशन इफ ही इज हैविंग. सो देन इमीडिएटली आई प्रोवाइडेड दिस वन. ओके, Now, उन्होंने ले लिया. What happened in the immediate next issue with my acknowledgement, he printed on the title page this record photo, this one. Okay. Then inside also. Okay. Now this continued. Now later on, there was something which is not, I'm not happy with what. He compiled the record discography of Gohar Jan Kolkata. Right. Okay, now here the return means Gohar Bombay. ठीक है, and something return is a प्राण दू पण परदेश न जान दू. Okay, and into bracket it is written M E R E A S L I मेरे असली. ठीक है, अब मैं काफी सालों तक confusion में रहा कि यार ये क्या चीज है. Later on जब मैं थोड़ा बूढ़ा हुआ, मैच्योरिटी बढ़ी, कुछ रेफरेंसेस आए, देन आई रियलाइज दैट इट इज नॉट मेरे असली बट सम ब्रिटिशर व्हाइल मेकिंग द लेबल मेड अ मिस्टेक. इट वाज अ मारे आस्तीन एंड दिस वाज अ रिकॉर्ड ऑफ अ पारसी थिएट्रिकल कंपनीज गौहर, नॉट द कलकत्ता. ओके, so let us talk about that Gohar. मारे आस्तीन, आस्तीन का सांप. मारे आस्तीन उर्दू का बहुत बढ़िया, बहुत जैसे मुरीद शक है, बहुत सारे जो फेमस है ना, खून का खून है, खूने नाहक है, तो ये सारे जो है दिल फरोश है, ये सारे उर्दू ड्रामा थे. आगा हर्ष कश्मीरी, नारायण प्रसाद मेहताब, राधे श्याम कथावाचक, ये सब जो थे. अब इनकी तो बात कर ली, अब असली गौहर की भी करेंगे. शुरुआत करो म्यूजिक की नहीं, प्ले की. जैसे कर्टेन रेजर होता है ना, तो सबसे पहले ये होता था कि तीन बार घंटी बजती थी, उसके बाद एक तोप डायनेमाइट का ब्लास्ट होता था, डायनेमाइट का ब्लास्ट होता था, और छोटे छोटे लड़के बच्चे, दे वर ड्रेस्ड एज अ गर्ल्स, एंड उसमें से एक था, he has become the Ganesh, Lord Ganesh. वो स्टेज पे आते थे, and there was a Nandi, Drupad, Ganesh Vandana. ठीक, देश मेरा महान है, ऐसा है वैसा है, but it was a Nandi. ठीक है,
तो आज हम हमारी शुरुआत भी वैसे ही करेंगे, 100 साल पुरानी घंटी में अपने पॉकेट। डायनेमाइट का ब्लास्ट होगा, बच्चे आपको दिखेंगे नहीं, यू कैन वर्चुअली इमेजिन एंड देयर विल बी अ नंदी। सो आई थिंक नाउ आई एम शेयरिंग द ऑडियो ना, फाइन। I'm playing it again. थोड़ा सा वॉल्यूम करने की जरूरत है, एडजस्ट। डू यू फील? नहीं, बढ़ाने की जरूरत है? ठीक है, ऑडिबल है? अब यहां रहिए, अब म्यूजिक बजेगा। पुण्य भूमि भारत की जय, पति गावत पुण्य भूमि तू, वीर नरोनी वीर भूमि तू। भारत माता के, भारत धरती के प्रशंसा की गई है, पृथ्वीराज चौहान सर के जैसा कोई नाटक है। मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा कि ये सारे रिकॉर्डिंग्स मैंने खुद एडिट किए हैं। ये तकरीबन 100 साल पुरानी आवाज इतनी अच्छी नहीं आती है ग्रामोफोन रिकॉर्ड्स से। सो थैंक्स टू मॉडर्न सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी। लेकिन मैं यहाँ पे एक बात पूरी प्रामाणिकता से कहना चाहूंगा कि मैंने ऑडियो क्वालिटी को जहां तक हो सके बिल्कुल हार्म किए बगैर उसको इम्प्रोवाइज किया है, नॉट एट द कॉस्ट ऑफ द म्यूजिकल क्वालिटी। जितना मेरे से हो सका, जितनी मेरी समझ है वो किया है। कहीं पे थोड़ा सा बहस बढ़ा देना, ठीक है। मैं वो बताने के लिए उठा लेकिन मैंने देखा कि स्क्रीन चल रहा है, तो एनीवे। सो नाउ सर जी, नेक्स्ट स्लाइड। सो दिस वॉज ए नंदी, नेक्स्ट। Now we'll talk about the influence of the, ये रखिए सर, हाँ चलेगा चलेगा, influence of the classical music on the theater। अब मैंने बताया कि जैसे थिएटर की शुरुआत हुई तो हमारे पास रेफरेंस क्या था, तो शायद ब्रिटिशर्स के प्ले थे या संस्कृत ट्रेडिशंस थी या फोक ट्रेडिशंस थी, यही हमारा रेफरेंस था। तो म्यूजिक के लिए रेफरेंस क्या था, तो उस समय के जो फोक म्यूजिक थे वो तो खैर था ही, लेकिन साथ में थे उस समय के क्लासिकल परफॉर्मेंसेस बड़े बड़े गायकों के, ठीक है। और बड़े बड़े गायकों में बहुत सारी बाइयां थी, कोठे वालियां थी, जो कि आमतौर पे एलाइट क्लास पीपल नेवर यूज्ड टू विजिट देम। लेकिन हमारे लोग जो थे, द प्रोमिनेंट अमंग्स देम वेर पर्सन्स लाइक अमृत केशव नायक, वो लोग जाते थे, उनका गाना सुनते थे एंड दे वर गेटिंग इंस्पायर्ड। गौहर जान कलकत्ता वाली, शी इज ए लीजेंड। सो शी वॉज वन ऑफ द अर्लीएस्ट पर्सन हु इन्फ्लुएंस्ड द म्यूजिक ऑल्सो। मैंने एक गाना ऐसा उसका पाया, और भी हो सकते हैं होंगे, जिसमें बिल्कुल उसी गाने के बेस पे एक मराठी नाट्य संगीत भी लिया गया है और गुजराती भी लिया गया है, ठीक है। सो नाउ आई एम प्लेइंग, दिस इज द गौहर जान एंड रिकॉर्ड, नेक्स्ट इज द, आई एम प्लेइंग
द ओरिजिनल गौहर सॉन्ग एंड उसके बाद मैं बजाऊंगा मराठी नाट्य संगीत और उसके बाद बजाऊंगा गुजराती नाटक का गाना, वो ही ट्यून पे है, आप ट्यून को ध्यान में रखना। ट्यून है हारे सैया परू में तोरे पैया सताओ काहे मई का, ठीक है। अब गाने की चाल देखिए, पिया प्यारे सजन पे जाऊं वारी मोहे बिरह की मारी, ठीक है। अब ये जो गाने का टेम्पो है ना, वो एग्जैक्टली वही टेम्पो को कैच किया है। हालांकि जो गाने वाले थे वो गौहर के कैलिबर के है या नहीं वो अलग बात है। सो आई एम प्लेइंग नाउ गौहर्स ओरिजिनल सॉन्ग एंड देन मराठी नाट्य संगीत। ठीक है, ये भी मैंने एडिट किया इसलिए एक आधी मिनट का हो गया। अच्छा, अभी यही ट्यून पे एक मराठी नाटक था मनोविजय, जिसका गाना था ना देई चित्त प्यारा। कंपोजिशंस लिरिक के बारे में मुझे ज्यादा पता नहीं है, मेरे पास ये गाना पुअर क्वालिटी का था। दो दिन पहले हमारे एक संगीत प्रेमी मित्र पुणे के संजय संत साहब ने मुझे इसको प्रोवाइड किया, आई एम थैंकिंग हिम, और इसको मैंने एडिट करके यहाँ पे रखा। यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज है, उस समय वंस मोर कैसे होता था और वंस मोर में तो बात ऐसी होती थी कि लोग है वंस मोर अच्छे गाने पे भी बोल देंगे या कोई कैरेक्टर मर रहा है वहीं पे भी वंस मोर आ जाएगा। गाते गाते चक्कर लगाता है स्टेज पे, एक्ट करता है, फिर वापस गिर जाता है। अब गुजराती थिएटर का गाना है सर, नेक्स्ट टाइम इसके बारे में मैं थोड़ा बोलना चाहूंगा। हमारे गुजराती थिएटर के एक बहुत बड़े गायक कलाकार हो गए। अगर हम हमारे फीमेल रोल्स के बारे में बात करें तो जयशंकर सुंदरी इज लीजेंड, बट लेट मी टेल यू, गाने वाला जो था वो तो था हिम्मतराम मीर। हिम्मतराम मीर बिलोंग टू मीर कम्युनिटी इन, ही हैड सच ए ब्यूटीफुल वॉइस कि मैंने सुना है कि ही इज गाने वाले थे। और हिम्मतराम जी की आवाज, ये वो मतलब उसके जो सुर से वो शुरुआत करते हैं ना, जैसे प्यारे साहब को आपने सुना होगा, वो आज के हम गाने वाले आज के लोग सोच भी नहीं सकते उस लेवल से तो वो शुरू करते हैं। उनका एक गाना था दस प्ले वाज प्ले स्टेज इन 1908। मेरे पास 1909 का ओपेरा है, दूसरे साल का ओपेरा है, दिस इज 1909 ओपेरा, एंड वो रिकॉर्ड था
वारे लाला मोहन बंसी वाला ठगो छो साने सलूना। अब इसका टेक्स्ट मेरे पास है तो मैं बताऊंगा। सो टेक्स्ट प्लीज नेक्स्ट। हाँ नाउ द टेक्स्ट इज यू कैन सी लेटर। मैं ये मैंने खुद टाइप किया है देवनागरी में। वारे लाला मोहन बंसी वाला ठगो छो साने सलूना, जानी जानी तमारी में ठगाई, पीत बांधी हवे हूं पस्ताई, पस्ताई पूरी काना, ठगाई हूं तो काना, रस भीना रंगीला शर्मीला शामड़िया। ठीक है, अब आप सुनो वही चाल पे कैसे जाते हैं। द्रौपदी ना खेल मा गवायलो गायन, वारे लाला मोहन बंसी वाला ठगो छो साने सलूना, वारे लाला मोहन बंसी वाला ठगो छो साने सलूना, जाने जाने प्रभु से जाने ओके नेक्स्ट स्लाइड सर। शुरू में तो हमने देखा है कि भाई ट्रेन का कम्युनिकेशन सिस्टम या ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम का कैसे डेवलपमेंट हुआ, लेकिन थिएटर में भी ट्रेन ने काफी अच्छा हंगामा मचाया है। ट्रेन की बात, ट्रेन दैट वाज अ नोवेल्टी एंड परहैप्स द पर्संस मोर एसोसिएटेड विद द फिल्म रिसर्च, मैं तो इतना नहीं हूं इसमें, रवि जी और बाकी लोग हैं वो जानते हैं कि हमारा जो शुरुआत के जो द ल्यूमियर ब्रदर्स सिनेमा वन ऑफ द हिज शॉर्ट फिल्म वाज़ अराइवल ऑफ अ ट्रेन। सो ट्रेन ऑलवेज बीन द यू कैन से द पॉइंट ऑफ ए और यू कैन से द ऑब्जेक्ट ऑफ इंटरेस्ट और यू कैन से द अफेक्शंस ऑफ दैट पीरियड। ठीक है, एक गाना बना था उस पीरियड में, वो गाना था धुएं की गाड़ी उड़ाए लियो जाए, ऐसा फिरंगी पैसे का लोभी धुएं की गाड़ी उड़ाई लियो जाए। ठीक है, बहुत अच्छा लिरिक था उसका, सुनने जैसा है। क्या है, जात नहीं देखे जमात नहीं देखे एक ही में सबको बिठाए लियो जाए, हिंदू मुसलमान भंगी चमार सभी को टिकट के पैसे गिनाए लियो जाए। हाँ, हिंदू मुसलमान भंगी चमार सभी से टिकट के पैसे गिनाए लियो जाए, धुएं की गाड़ी उड़ाई लियो जाए। हाँ है, सब है। सो हालांकि अभी हम ये गाना नहीं सुनेंगे, एक और गाना है विच इज ए इंटरेस्टिंग, इसके नेक्स्ट स्लाइड देखो। ठीक है, ओके सर, ठीक है, पहले ही रखो पिछली स्लाइड पर रखो। तो एक गाना है जो कि पारसी थिएटर का गाना है, उर्दू में है, थिएटर प्ले उर्दू में था, थिएटर पारसी था, अल्फ्रेड नाटक कंपनी, और गाना था मराठी में, थ्री कॉम्बिनेशन, पारसी कंपनी, उर्दू प्ले, भूलभुलैया। ठीक है, डोंट रिमेम्बर प्रियदर्शन, 100 साल पहले नहीं थे वो। एंड द प्ले वॉज इन सॉन्ग वॉज इन ए मराठी। ठीक है, ओके सर जी, आपकी पहले कहा मनोकामना पूरी कर देते, धुए की गाड़ी है सुनाए देते, मैं भूल गया था। नहीं चलेगा, बात बन जाओ।
ठीक है, अब वो गाना सुनेंगे भूलभुलैया। गाना है माला मुंबईला जायचा टिकट काढून कोणी देना। दिस वॉज संग बाय द वेरी वेटरन एंड फेमस पारसी एक्टर सोराबजी धोंडी। ये 1910 के आसपास का। रुपए पगार मिलते इसी मदी बाल बच्चे हमी का खाओ का करी सिग्नल मदी चूक जाली और स्टेशन मास्टर एवं की धक्का देते आज सागो इनकी आज तो छोड़ा कुछ मिलो हाँ माला मुंबई ला जाए जाते करूं कारू देना माला मुंबई ला जाए जाते करूं कारू देना माला कुंडल चकात माला कुंडल चकात संतारी वो चकात तबो क्या संतारी काबू जाएगा तबो क्या संतारी काबू जाएगा माला मुंबई ला जाए जाते करूं कारू देना माला मुंबई ला जाए जाते करूं कारू देना विचार है का ना है अरे स्टेशन मास्टर रेल तक खपता बेल बस गाड़ी आली गाड़ी आई किस प्रकार की परिस्थितियां स्टेज पे होगी उस समय। आज तो हम 125 साल के बाद देख रहे हैं 1880s, 90s या 1900 में। ठीक है, तो अब कुछ और इंटरेस्टिंग चीजों पे आते हैं इसके बाद। नाउ द ग्रेट सिंगर्स ऑफ द गुजराती थिएटर, मैं 2-3 नाम आपको देना चाहूंगा और अब हम रिलेट करेंगे सिनेमा से। ठीक है, एक बैकग्राउंड हो गया मेरे ख्याल से, इनफ है, चाहो तो और भी कर सकते। सो सबसे बड़ा नाम जो आता है गुजराती थिएटर में, गायकों में,
उसका एक नाम तो मैंने बताया हिम्मत भाई मीर, उनको गुजराती रंगभूमि के बाल गंधर्व कहा जाता था। और एक थे जिसको गुजराती रंगभूमि के सैगल कहा जाता और वो थे अशरफ खान। अशरफ खान, अब अशरफ खान मूल मध्य प्रदेश इंदौर से थे और वहीं से आए थे। और क्या गायकी थी, क्या आवाज थी। मैं आपको बताऊं, 90s में हमारे यहां एक बार गंगूबाई आई थी, साथ में उस्ताद हाफिज अहमद खान साहब भी थे और अब्दुल लतीफ खान साहब थे सारंगी पे। तीन चार लोग आए थे और एक कॉन्सर्ट था डॉक्टर आई जी पटेल साहब के घर पे। तो मैंने वहां पे कुछ पुराने रिकॉर्डिंग्स बजाए, उसमें अशरफ खान साहब का एक भैरवी था, चली जा मोरी नैया किनारे किनारे, ऐसे ही बात चल रही थी, सब लोग फ्री बात कर रहे थे। जब यह गाना लगा कैसेट था, अरे अब्दुल ये था हमारे हाफिज अहमद खान साहब, बोले बेटे ये क्या है, ये कौन है, क्या गा रहा है, ठहर जाओ, क्या आवाज है, क्या ताने है, क्या है, जो भी है, मतलब इतना इंप्रेसिव आवाज उनको लगी। तो उनकी आवाज में आपको सुनाना चाहता हूं। ये गाना है 1928 की एक प्ले का, गुजराती प्ले था, द प्ले वॉज ए सत्तानो मद, मतलब सत्ता का अभिमान, ठीक है। बहुत उसमें स्टोरी, एक अभिमानी राजा है, उसकी एक स्टोरी है, चली जा मोरी नैया किनारे किनारे, ऐसा ही है ना। हाँ, तो वो उसका रिकॉर्ड प्राइवेट निकला है, ऐसा बहुत सारे रिकॉर्ड है, वो बहुत बढ़िया है। आप उसके भैरवी, आप दो भाग में है, 6-6.5 मिनट का है, तबीयत खुश हो जाएगी। तो ये गाना है वो आपको युवानी मां नथी तो कहीं नथी, अगर जवानी में मस्ती नहीं है तो कभी भी नहीं है, जो अपार तरंग पानी मां नथी तो कहीं नथी, ठीक है। आई थिंक यू कैन फॉलो दिस मच। नथी जो अपार तरंग पानी मां नथी तो कहीं नथी, नाव डूबे के तरे सागरों उछड़िया करे, एज मस्ती जिंदगानी मां नथी तो कई नथी। इज इट दौलत बदी दुनिया तणी होय जमावी ते छता, भले ही दुनिया भर की दौलत आपने कमाई हो, स्नेहनी दौलत कमाणी मां नथी तो कई नथी, ठीक है। उसका शुरुआत होती है साखी से, साखी है, मस्त जनो जोता नथी लाभ अगर नुकसान, जो मस्त जन है ना वो कभी लाभ और नुकसान की परवाह नहीं करता, मस्त जनो जोता नथी लाभ अगर नुकसान, अमेवा मस्त सदा मस्ती मा मस्तान, राजा गाता है, क्या कंपोजिशन है। नेक्स्ट स्लाइड पे जाइए, मैं बजाता हूं वो गाना। गानी मार नथी को
सर जी, और एक नाम हमारे सामने आता है 1930s की फिल्मों में, आप प्रोमिनेंट देखोगे तो एक था लल्लू भाई नायक, ठीक है ना, वो थे मास्टर लल्लू भाई, वो हारमोनियम पग पेटी बहुत अच्छा बजाते थे और उनके सोलो रिकॉर्ड्स बहुत बने और आवाज मतलब पानी का रेला जाता हो ना इस तरह से उनकी आवाज यहां से वहां तक घूमती है, और साथ में वो तो हारमोनियम मास्टर थे। तो एक प्ले आया था 35 के आसपास, सिराजुद्दौला। उस सिराजुद्दौला में अशरफ खान थे, लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी हुई कि ग्रामोफोन रिकॉर्ड पे कोई कॉन्ट्रैक्ट का किसी कोई मसला होने की वजह से कंपोजिशंस वेयर ऑफ लल्लू भाई, म्यूजिक डायरेक्टर लल्लू भाई थे, लेकिन स्टेज पे गाया अशरफ खान ने, रिकॉर्ड निकला लल्लू भाई का, बराबर है। और उसमें सिराज का पात्र किया था और वो शराबी भी है, तो व्हेन अशरफ खान हैड टू प्ले दैट रोल, ही थॉट दैट मुझे इसमें कुछ नेचुरल एक्टिंग लानी है, तो ही स्पेंड फ्यू डेज इन सम बार, ग्रांट रोड पे एक बार ढूंढा, वहां पे जाके वो कंटिन्यूस बैठते थे और फिर उसने शराबी का रोल किया। लल्लू भाई वॉज प्रोमिनेंट इन अ प्रकाश पिक्चर्स, लल्लू भाई और इस्माइल दोनों की कॉमिक्स काफी निकले थे, लेकिन लोग उनको कॉमिक आर्टिस्ट, लेकिन क्या गाने वाले थे। और सर राजकुमारी बनारस वाली, उसको आगे लाने वाले लल्लू भाई थे। 30s में गुजराती गाने उसके तकरीबन 30-40 रिकॉर्ड निकले, एक दो नहीं, राजकुमारी के दुबरा, हाँ घबरा के जो हम सर को टकराए तो अच्छा हो, इस जुने में 100 दुखे मर जाए तो अच्छा हो, हाँ दिल डूबने का मंजर वो भी तो जरा देखे, आंखों मेरी आंसू आंसू मेरी आंखों में भर आए तो अच्छा हो, तो नक्षब जाचवी, तो ये राजकुमारी है ना, उनकी शुरुआत करने वाले, उनकी उंगली पकड़ के लाने वाले थे वो लल्लू भाई थे। तो उनका सिराज के कैरेक्टर में गाना था, शराबी के ऊपर ही गाना है, वो गाना था बेहाल कई कने करया बदकार छे शराब। अब देखिए सर, मैंने गाने ऐसे सिलेक्ट किए हैं जो है गुजराती, लेकिन आप समझ सकते हो, बहुत ऐसे ही गुजराती नहीं सिलेक्ट की जो आप समझे नहीं। बेहाल कई कने करया, बहुत लोगों को बेहाल किया, बदकार छे शराब, बर्बाद जिंदगी करे अय्यार छे शराब, पीनार जाने मस्ती मा मस्तान बनियो छू, पीनार को लगता है कि मैं मस्ती में मस्तान हुआ हूं, पीनार जाने मस्ती मा मस्तान बनियो छू, परवश करी पीनार ने पी जाई छे शराब, बराबर। तो ये गाना सुनते मजा आएगा। बेहाल कई कने करया बदकार छे शराब, बेहाल कई कने करया बदकार छे शराब, बर्बाद जिंदगी करे यार पे शराब, पे हाल कई कने कजा पिनार जाने की आवाज है। अच्छा फ्रेंड्स, सो थोड़ा आगे बढ़ते हैं। इन्फ्लुएंसेस ऑफ द थिएटर इन सिनेमा। अब बहुत अलग तरीके से इन्फ्लुएंसेस आए, स्टोरी या कंटेंट का इन्फ्लुएंसेस आया, फिर स्टाइल ऑफ नरेशंस का इन्फ्लुएंसेस आया, फिर कंट्रीब्यूशंस ऑफ द आर्टिस्ट, राइटर्स, एक्टर्स।
कहीं पे लिखा है कि द अर्लियर सिनेमा वॉज मेरली ए फोटोग्राफ थिएटर. तो था तो थिएटर जैसा ही, पर वो खाली फोटोग्राफ किया गया था, उसका मूवी बनाया गया था, बस उतना ही फर्क था. मैंने एक अर्ली पीरियड सिनेमा, मेरे पास एक फिल्म आई, वो फिल्म है मराठी फिल्म भक्त प्रहलाद 1933 की. Okay. उसमें गाने हैं, वो गाने ऐसे ही है. तो मेरे एक दोस्त ने, जो कि इस सारी चीजों से बहुत कुछ सरोकार नहीं रखता है, जाहिर है, लग रहा है कि कैमरामैन कैमरा छोड़कर चाय पीने गया है. तो पूरा गाना चल रहा है, कैमरा एक ही जगह है, कैरेक्टर भी वही है, उसका मोशन मूवमेंट लिमिटेड है मूवमेंट. और उसी मूवी में ऐसा है कि है टॉकी 33 की है, लेकिन बीच में वो कैप्शन आता है कि राजा ने ये किया, राजा अभी वो तो साइलेंट में आता था, तो शायद दे वर कंफ्यूज, और मे बी दिस वॉज अर्लियर साइलेंट मूवी एंड लेटर ऑन डब किया गया. लेकिन डब तो नहीं लगता है, क्योंकि आवाज ठीक से है, सब कुछ है, डायलॉग्स है. तो खैर, ये एक्चुअली मेरे पास ये वीडियो क्लिप थी, अभी है इसमें, पर थोड़ा सा दिक्कत होगा बजाने में, थोड़ा सा ऐसा तो एंड में हम कर लेंगे, क्योंकि मुझे पेन ड्राइव में आपको देना पड़ेगा. ठीक है, लेकिन इसके बाद हम चलते हैं एक इंटरेस्टिंग बात पे. नेक्स्ट. ठीक है, तो वी कैन सी द लिस्ट ऑफ द सम पारसी एंड उर्दू थिएटर आर्टिस्ट. आर्टिस्ट का मतलब मैं करता हूं लेखक से लेकर के संगीतकार से लेकर के सब कुछ. तो ये नारायण प्रसाद बेताब किसके साथ एसोसिएटेड थे, किस तरीके से थे, कौन सी कंपनी में थे. ठीक है, तो ये है. नेक्स्ट. थिएटर से आए थे. यू कैन रीड सम ऑफ द नेम. कपूर साहब, मैं थोड़ा सा बुढ़ा हुआ हूँ. सज्जन भाई, मास्टर निसार, मास्टर मदन. मदन नहीं होगा, मोहन. मोहन मदन नहीं, मास्टर मदन नहीं. पेशेंस कूपर. हाँ. एलाइजर मिस्त्री, फिरोशा मिस्त्री. फिरोशा मिस्त्री आलमगीर के जो संगीतकार थे, फिरोशा मेरवानजी मिस्त्री. सर जी मैं बताऊं, मेरे पास ही कम से कम उसके 50-60 रिकॉर्ड है. इतने रिकॉर्ड उनके निकले, और ये गाना उन्होंने भी गाया है. धुएं की गाड़ी उड़ाई ली हो जाए. अच्छा, मैंने यहाँ किसी और के आवाज में रखा था, धुएं की गाड़ी वाला उन्होंने भी गाया है. नेक्स्ट. सर, इस लिस्ट में जितने भी नाम हैं, सारे के सारे छत्तीस के, मतलब हम लोग मेजर आर्टिस्ट मानते हैं. हाँ, सारे थिएटर से थे. सर नेक्स्ट. गुजराती थिएटर के अगर आप देखोगे तो मास्टर भगवान दास रणजीत मूवी टन में थे, फिर मास्टर फकीर, अशरफ खान, प्राणसुख नायक वॉज ए पर्सन हु गेव म्यूजिक फॉर द माधुरी, जिसके बारे में कहा जाता है कि फर्स्ट रिकॉर्ड है ग्रामोफोन का. हालांकि मुझे उसके पहले का भी रिकॉर्ड मिला, इसकी बात मैं करूंगा. लालजी नंदा, रानी प्रेमलता, मोती बाई, लल्लूलाल नायक, अमृतलाल और रानी प्रेमलता. रानी प्रेमलता मधुर फनोना है. ओके ओके. नेक्स्ट. दीज आर द मराठी थिएटर आर्टिस्ट. ठीक है, ये तो काफी नोन है. गोविंद राव टेम्बे से लेकर के केशव राव भोले, भंडारकर. अरे वाह, तो उनके मैंने फिल्म देखी है. ये भालजी भंडारकर ये दूसरे हैं. यहाँ पे जिसकी बात हो रही है, व्यंकटेश बलवंत भंडारकर, बॉर्न इन 1897, डाइड इन 1937. ये उनकी है. भालजी तो उससे बात की है, बात तो 50s में थी. महर्षि वाल्मीकि. नेक्स्ट. सर जी, दीज आर द लिस्ट ऑफ द सम ऑफ द मूवीज साइलेंट सिनेमा विच आर बेस्ड ऑन द थिएटर. डायरेक्ट उन थिएटर से लिए गए हैं, वही ड्रामा था. नेक्स्ट. ये सारी साइलेंट मूवीज है. साइलेंट मूवीज है.
अब मैं आपको बताऊं कि ये सारा मैंने 1990 तक, इसके बाद ऐड हुआ है, मॉडिफाई हुआ, वो अलग है, ये लिस्ट मैंने कंपाइल किया था. दिस इज इन माय बुक व्हिच इज वर्क डन ड्यूरिंग द मजलिस फेलोशिप. बुक वाज पब्लिश्ड इन 2001. 20 साल पहले का डेटा है ये. नेक्स्ट, ये टॉकीज फिल्म व्हिच आर बेस्ड ऑन द सिनेमा. ये थोड़ा सा बड़ा नहीं हो रहा है ना सर जी, मैं तो थोड़ा और भी पढ़ा जाता. नेक्स्ट, ठीक है. इन शॉर्ट, मैंने टॉकीज और साइलेंट दोनों सिनेमा के लिस्ट रखा है विच आर इंस्पायर्ड और टेकन फ्रॉम द एडेप्टेड. ठीक है, ठीक है, हमने जाइए नेक्स्ट पे. ठीक है, नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट द फर्स्ट रिकॉर्ड ऑफ द हिंदी टॉकी. अब ऐसे आप देखोगे तो बात थिएटर की हो रही है, थिएटर का सिनेमा इन्फ्लुएंस की हो रही है, तो मैं कौन सा रिकॉर्ड पहला, इससे क्या फर्क पड़ता है. लेकिन थिएटर का रेफरेंस है. आज तक 1981 में जब हमारी गोल्डन जुबिली हुई ऑफ द टॉकी, मैं तो बहुत छोटा था, लेकिन मैंने न्यूज पढ़ा उसके बाद में कि द सेलिब्रेशन वॉज डन फॉर दैट एंड ड्यूरिंग दैट द रिकॉर्ड ऑफ माधुरी वॉज प्लेड. नाउ माधुरी वॉज कंसिडर्ड एन इवन आफ्टर दैट फॉर अ लॉन्ग पीरियड एज अ फर्स्ट ग्रामफोन रिकॉर्ड रिलीज ऑफ द इंडियन सिनेमा, हिंदी सिनेमा. ठीक है, एंड इट वॉज द ओनली मूवी इन विच विनायक राव पटवर्धन एक्टेड. हाँ, नाउ विनायक राव वॉज अ क्लासिकल ग्वालियर घराना वोकलिस्ट, लेकिन वो थिएटर में भी काम करते थे मराठी स्टेज पे. तो उन्होंने वही स्टाइल से ये गाने गाए हैं. दो रिकॉर्ड निकले थे, चार गाने हैं, दो रिकॉर्ड निकले थे. ठीक है, उसका कुछ डिटेल्स है, वी विल स्किप अप वेरी स्पीडली. ठीक है, जाने दो. सो दीज आर द इमेजेस ऑफ दैट रिकॉर्ड. ये रिकॉर्ड बने थे आपके, बने थे, ये रिलीज हुई 1932 इंपीरियल फिल्म कंपनी. वाले कंतमय का बसंत, ये था सरिता सुगंध शोभे बसंत जियरा रास खेले रे. बसंत है, बहुत ही बढ़िया है. खैर, उसका फर्स्ट गाना था. इसमें भी मैंने फर्स्ट, देखो ये मैट्रिक्स नंबर से आप देखोगे ना रिकॉर्ड को, तो रिकॉर्ड नंबर कैटलॉग नंबर है 2 रिकॉर्ड्स N5622 5623. ठीक है, लेकिन एक ही रिकॉर्ड पे आजू बाजू था वो मैट्रिक्स दूसरे कपल किए गए. तो सबसे पुराना जो कपल है, मैट्रिक्स नंबर है CE1580, बराबर है, OE जो है, एंड दैट इज एट्रिब्यूटेड टू द सॉन्ग इन ए राग तिलंग, एंड दैट इज कैसे देखू कैसे माधुरी. फाइन, सो नाउ आई एम प्लेइंग दैट सॉन्ग. विनायकराव पटवर्धन, मार्वेलस, पावरफुल वॉइस, सिंपली.
one interesting thing I would like to quote over here. For many years, I kept this record as a private record. The reason is, you can see here, record पे आप देखोगे label पे, तो left में top में बताया गया है Hindustani. It is not characterized as a film record. Otherwise लिख रहा है Hindustani और Hindi film record. Yeah. Hindi film. वहाँ पे लिखते हैं. लेकिन it is released as a private. लेकिन बहुत छोटे से अक्षर में सिंगर के नेम के नीचे ब्रैकेट में बहुत ही मक्खी की जो ये होते हैं मूंछ, ऐसे छोटे अक्षरों में लिखा है फ्रॉम द इंपीरियल फिल्म फिल्म माधुरी. तो काफी लंबे अरसे तक मैंने उसको प्राइवेट रिकॉर्ड गिना, दैट वाज माय मिस्टेक. और मैं सोचता था कि यार विनय कराव जी का ये गाना कहां मिलेगा कहां मिलेगा, बट इट वॉज विथ मी. नाउ द स्टोरी स्टार्ट हियर कि जब मैं शुरू में स्टडी कर रहा था तो मुझे कुछ एक्स रिकॉर्ड्स मिले जो कि 1932 के माधुरी के पहले के थे. अच्छा. और उसमें से एक रिकॉर्ड मुझे मिला मास्टर वसंत का, दैट वाज अ 1931 मूवी ट्रैप्ड. ऑफ कोर्स इट वाज अ प्राइवेट रिकॉर्ड, लेकिन उसको फिल्म में यूज किया गया होगा या वही गाना उन्होंने गाया है. यू कैन शो द नेक्स्ट स्लाइड सर. सो व्हेन इनिशियली आई गॉट दिस रिकॉर्ड, देन आई वांटेड टू कंफर्म कि भाई रिकॉर्ड बना भी वही है ना, रिकॉर्ड बना भी तभी है ना. तो उसी लिए देन आई रोट टू माइकल किन्नियर, देन वी डिसाइडेड टू कंपाइल द डिस्कोग्राफी ऑफ मास्टर बसंत. तो काफी सारा हमारा कॉरेस्पॉन्डेंस हुआ, फिजिकल कॉरेस्पॉन्डेंस. उस जमाने में मैं ईमेल या ज्यादा इससे नहीं था, करता था. और उन्होंने मुझे पूरा लिस्ट बना के भेजा. फिर काफी अरसों तक उस पर काम नहीं हुआ. अभी तो खैर किन्नियर भी नहीं है, लेकिन उसमें उन्होंने थोड़ी बहुत गुजर गए थोड़ी बहुत उनसे भी गलती हुई थी कि कुछ और मास्टर बसंत नाम से कुछ और आर्टिस्ट थे, वो भी उन्होंने मिक्सअप कर दिए थे. एनीवे, सो आई एम शोइंग यू द डिटेल्स व्हिच इज प्रोवाइडेड बाय द कर्टसी ऑफ द नेक्स्ट सर. दिस इज अ टू सॉन्ग व्हिच वाज हैविंग द बेयरिंग द मैट्रिक्स नंबर BX6556 एंड BX8559, सॉरी 8556 एंड 8559. दैट वाज रिलीज्ड इन नवंबर 1931 एंड फेब्रुवरी 1931. So this confirms that this record is of prior to Madhuri. ठीक है. So now you can have a next slide, sir. I am playing that song. हाँ. Yeah. ये थोड़ा सा strange लगता है. Actually 556 February होना चाहिए. Yes. Now Master Vasant was a great singer. मैं great singer. Sir जी, मैं आपको बताऊं, in 94 I was invited to speak on Master Vasant in Bombay. And there was some kind of a semi-formal gathering. Not so formal and not even informal. And they had given me some 1.5 to 2 hours. I started speaking and I always usually carry some more material with me. So people started asking me. Somebody asked me, did Master Vasant sang Ashtapadi? Jai Dev. Gita Gobind. I said, yes. Somebody asked, did he sang Hori? I said, yes. Khayal. Yes. Tarana. Yes. Aur ek ke baad ek cheez aati gayi. Will you surprise? एक डेढ़ पौने दो घंटे का टाइम मुझे दिया गया था. द प्रोग्राम कंटिन्यूड फॉर 5.5 hours. इन द इवनिंग द प्रोग्राम वॉज स्टार्टेड और रात को 11 बजे कुछ बुजुर्ग लोग थे जिनकी लास्ट ट्रेन भी चुक गए एंड दे हैड टू मेड स्टे एट समबडी एल्स प्लेस. सो मास्टर वसंत इज सच ए वंडरफुल सिंगर. आई एम सेइंग वन ऑफ द सॉन्ग दैट इज फूल रही बेलरिया. दिस इज अ दुर्गा कॉम्पोजिशन एंड दिस रेकॉर्ड वॉज बेरिंग द पूर्वी ऑन द रिवर साइड ऑफ इट. इन 1931 संगीत कार्यालय हथरस इन इट्स मैगजीन एट गिवन दिस नोटेशन एंड इट्स अ वंडरफुल कॉम्पोजिशन. बहुत ही पावरफुल है.
पूरा सुनना तो एक बड़ी मजा है, अभी हम थोड़ा सा उसका एक अंश सुनेंगे। फूल रही कोयलिया उसका एक बसंत है वो तो इतना बढ़िया है, और एक अडाणा है। अडाणा इज अ वेरी पावरफुल रागा, और ऐसा समझते हैं दरबारी अडाणा वो गाने आम लोगों के किसी के बस की बात है, गा लेते अलग बात है, मैं भी गुनगुना लूंगा, लेकिन जो गाने वाले होते हैं ना उसके कुछ और होते हैं। और सर उन्होंने एक कंपोजिशन गाया है, हमारे थे पंडित ओमकारनाथ जी, उन्होंने एक अडाना में एक कंपोजिशन गाया था, विराट नो हिंडोड़ो झाकम झूल। इज इट, ये विराट पूरा विश्व का है जिसके ऊपर पूरी सृष्टि झूल रही है, ऐसा कंपोजिशन था जो हमारे बहुत बड़े कवि थे जिसको महाकवि बोलते हैं नाना लाल करके गुजराती के, उन्होंने कंपोज किया था। अब हुआ यूं दैट रिकॉर्डिंग उसका रिकॉर्ड नहीं हुआ है, लेकिन उसके ही रेफरेंस में या कॉम्पिटिशन या जो भी बोलो एक और गाना लिखा गया, वो भी उन्होंने ही लिखा, प्रेम ने हिंडोड़े झूले जगत, एंड दैट इज संग बाय द मास्टर वसा, उसका रिकॉर्ड बना है। सर जी लिटरली आपको लगेगा कि कभी कभी आपको पीक पे ले जाएंगे, आपको लगेगा कि कहां ले जा रहा है ये, फिर एक समय धड़ाम से आपको नीचे फेंचेंगे, देयर इज अ नो लिमिट कहां पे उनकी आवाज घूमती है, एकदम से नीचे से लेकर के ऊपर से दाएं बाएं सब जगह पे, और तान तो इतनी फास्ट है आपको लगेगा, अरे पूरे उनके बॉडी आप देखोगे ना वो वाज लाइक अ मसल में एक कुश्ती करते हैं ना पहलवान जैसा, ऐसा थे। खैर तो अब मैं आप और को दो तीन कुछ इंटरेस्टिंग चीजें मैं आपको बता रहा था कि 1901 में सौभाग्य सुंदरी ड्रामा आया गुजराती का, जिसमें जयशंकर ने सुंदरी का रोल प्ले किया और ही बिकेम सुंदरी। उसके पहले एक प्ले आया था, दैट वाज ए विक्रम चरित्र ऑन राजा विक्रम, उसमें ही प्लेड रंभा दूध वाली, ओके, देन रंभा लेडी हु इज सेलिंग द मिल्क, तो वो अपनी तरह से मस्ती करती जाती है, दूध वाली है, सबको लुभाती है, मेरा दूध ले लो, ये कर लो वो करो। तो द सॉन्ग वॉज कंपोज बाय पंडित वाड़ीलाल नायक द डिसाइपल ऑफ बातखंडे, कोई दूध लियो दिल रंगी शौकीन शाणा उमंगी, ठीक है। अब अपने दूध की तारीफ करती है वो, कैफी पिए कसुम्बलो, अच्छा। अब जो गांजा घोल के जो करते हैं उसको कसुम्बा बोलते हैं, हमारे सौराष्ट्र का काफी फेमस नशा करते हैं, कैफी पिए कसुम्बलो गांजो पिए अबूद, जिसमें उगवे वहां गांजा पिएगा। है ना, तो अपने आप को वो प्रचार करती है और जाती है। पे और सारी की बॉर्डर पे छपा टेक्सटाइल मिल ने, और सारी सारी और धोती बिक गई। अब ये गाने का कंपोजिशन सरस्वती देवी ने को इंस्पायर किया, और अछूत कन्या में गाना है कित गए हो खेवन हार, चंद्र प्रभा गाती है,
बिगिनिंग ही उससे होता है, ठीक है, थोड़ा सा टेम्पो में थोड़ा सा इधर उधर किया है, लेकिन कंपोजिशन से। तो मैं दोनों आपको सुनवाता हूं। सर जी नेक्स्ट, क्या बात है, यस, पंडित वालेला जी कंपोजिशन, ये 1900 का गाना है, कंपोजिशन 1900 का, ठीक है। ये आप जो देख रहे हो ना चित्र, इसमें सौभाग्य है जो हस्बैंड है, और ये सुंदरी है, ये ऐसा करके जयशंकर सोए हैं, ठीक है। अब उसे पति को शक हो जाता है, उसके कैरेक्टर से लेकर के बहुत कुछ अनबन होती है, और फिर एक दिन उसके मन में ये इच्छा होती है कि उसका मर्डर, अब होता ही यूं कि वेन वो जब आता है रूम में, एंटर होता है, सुंदरी इज स्लीपिंग, उसके पास हो जाता है, और जैसे जैसे वो आगे बढ़ता है ना, उसके चेहरे के एक्सप्रेशंस बदलते हैं, एंड अल्टीमेटली व्हेन ही रीचेस द सुंदरी ना, उसका माइंड बदल जाता है, उसके प्यार में ये हो जाता है कि नहीं यार, अब इतनी सुंदर थे जयशंकर कि एक स्टोरी ऐसी है कि रात को प्लेज बहुत देर से खत्म, आपने किस चीज का पार्किंग सुना है, टू व्हीलर का पार्किंग सुना है, साइकिल है, बाइक है, स्कूटर है, मोपेड है, कार का पार्किंग सुना होगा, होता है ना, ठीक है। अब जो झूलना है, पालना होता है छोटे बच्चों का, उसका पार्किंग सुना है, नहीं सुना है ना। उस जमाने में जब हमारे लोग थे ना, खास तौर पे कच्ची और भाटिया, बिजनेस कम्युनिटी, हाँ, वो भी पेट्रोनाइज करते थे, कोई बड़े बड़े राजा तो करते ही थे, लेकिन ये लोग भी जिसके ऊपर दिल आ जाए उस आर्टिस्ट को बड़े बड़े कपड़े, ऐसे ही आर्टिस्ट को लेकर के, जयशंकर को लेकर के कोई एक थे सज्जन, वो आए, आप मेरे साथ चलो, बोले क्यों, बोले आपकी उम्र का मेरा लड़का है, उसके लिए कपड़े लेने, आप मुझे हेल्प करो, कपड़े की दुकान ले गए, 15-15 जोड़ कपड़े लिए, बिल्कुल बढ़िया, बिल्कुल आला क्वालिटी के, सबसे महंगे वाले कपड़े लिए, आपका नाप, बोले मेरा नाप, बोले मेरा बेटा है आपके जैसा ही है, नाप लिलवाया और सीला ने दे दिया, 8-10 दिन के बाद पूरा बड़ा सा पार्सल कंपनी पे पहुंच गया विद गिफ्ट फ्रॉम दिस। तो कदरदान लोग थे, और उनका कदर क्या थी, वो पिस्ता, अब गुजराती लोग है और ये भाटिया कच्ची है, वो कोई मूंगफली तो खाएंगे नहीं, तो पिस्ता लेकर के बैठते थे और पिस्ता खाते थे, और एक हाथ में ओपेरा, ये बुक, ये फोटो देख रहे हैं ना, ये बुक। अब मैं और एक चीज आपको बता दूं, जो एज एकेडमिशियन रवि जी आपको और हमें जाननी चाहिए, मुझे ताज्जुब ये हुआ कि ये ड्रामा कितने प्लेज कितने सोसाइटी के इन्फ्लुएंस करते थे। अब आप सोचो 1890-1900 में व्हाट वुड हैव बीन द लिटरेसी लेवल, लिटरेसी लेवल कितना होगा, बहुत कम होगा, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा इसके बारे में देखना चाहता हूं, यहां पे यहां लिखा है 1922, एक्चुअली दिस प्ले वाज ऑफ 1901, अच्छा राइट, लेकिन 22 तक चला था, मेरे पास 22 की कॉपी है, अच्छा, ओपेरा सॉन्ग बुक, उसके आवृत्ति इज 15 एडिशन 15 एडिशन 15 दिस इमेज इज ऑफ ए 15th एडिशन एंड हाउ मेनी कॉपीज 5000 सर जी मेरे पास ओपेरा बुक्स में 15वीं एडिशन 20वीं एडिशन 10,000 कॉपी 8वीं एडिशन आज मेरी किताब की 200 कॉपी निकली है वो भी नहीं बिकी पूरी क्योंकि हमें तो भेजी थी मतलब वो बीकी नहीं है कॉम्प्लीमेंट्री ही जाती है सर जी इट इज ए यूजीसी ग्रांट पब्लिकेशन आई एम नॉट ऑथराइज्ड टू सेल आपसे गुजारिश है कि आप अपने इंस्टीट्यूट में मंगवा लीजिए और उसकी दूसरी एडिशन भी करनी है तो 200 कॉपीज नहीं बिकती और इसकी 15th एडिशन 5000 आप देखिए अब ये लेगा वो पढ़ सकता है वही लेगा ना
ये ड्रामा के सॉन्ग से लेकर के कितने पॉपुलर होंगे, लोग कितने बुक्स खरीदते होंगे। हाँ नेक्स्ट सर जी, अब वो गाना का टेक्स्ट देखते हैं। ये दिस फोटोग्राफ आई हैव पुट इन माय टाइटल स्लाइड। ओके, जयशंकर सुंदरी के परिवार से मेरा काफी क्लोज रिलेशन आज तक रहा है और मुझे काफी सारे फोटोग्राफ उनसे ओरिजिनल फोटो भी मिले हैं। हालांकि ये पर्टिकुलर फोटो मैंने उनके बुक से लिया है, इस ऑटोबायोग्राफी थोड़ा आंसू थोड़ा फूल, हिंदी में भी अभी हुई है। अच्छा, आ गया है। नेक्स्ट, सो दिस इज दैट सॉन्ग। कोई दूध लियो दुलरंगी, शौकीन शाणा उमंगी, कैफी पिए कसुम्बलो, गांजो पिए अबूद, दारू दीवाना पिए, दाना पिए दूध। रस देवनो, बीजो रस थे प्रेम, तीजो रस गोरस भलो, पीधे काया है। आप पियोगे तो आपकी काया सोने जैसी हो जाएगी, कंचन जैसा। एक अमीरस देवनो, बीजो रस थे प्रेम, तीजो रस गोरस भलो, पीधे काया है। सो यू कैन सी दैट Now we will see how this was utilized in the compositions of Achyut Kanya. Kit gaye ho khevanhar naiya dubti. साखी आती है इसमें भी, सेम पैटर्न है। सो वी हैव कम टू द एंड। बिफोर प्लेइंग लास्ट सॉन्ग, सर जी नेक्स्ट स्लाइड, मैं कुछ बताना चाहूंगा। आई हैव केप्ट हियर सम रेफरेंसेस। नाउ दिस इज ए ओरिजिनल प्ले यहूद की लड़की। कैन एनीवन रीड और आई विल रीड इट आउट। मुंशी आगा मोहम्मद शाह हश्र कश्मीरी ये लखेला यहूदी की लड़की के गाना। दिस इज ऑफ 1980, ये ड्रामा का है और बाजू में है मूवी। ठीक है, 1880 ना? नहीं नहीं 1918, हाँ 1918। और उसका फिल्म बना था 1933 में। ठीक है, सो दिस इज ए इन्फ्लुएंस। मैंने अलग अलग तरीके से दिखाने का प्रयत्न किया है। ठीक है, नेक्स्ट।
ये 1933 का है, ये है गरीब की दुनिया, धर्मी बाड़क, फिदा हुसैन का फेमस, हाँ दैट इज अ मॉडर्न थिएटर्स, ओके मॉडर्न थिएटर्स का ही प्ले था, देखो नीचे हाँ। और ये है कब का है ऑपेरा, इस ऑपेरा इज ऑफ 1930, मुझे पता है, याद है, मैं गलत कुछ हो सकता हूँ, कि दिस वॉज द ओनली मूवी जो पूरा एक ही शॉट में सौरभ मोदी ने शूट किया था, पूरा जैसे प्ले हो रहा था। अच्छा। हाँ तो इस इज कंसिडर्ड कि भाई सबसे शॉर्टेस्ट टाइम में बना हुआ फिल्म, तीन या चार घंटे जो भी है, पूरा फिल्म मूवी शॉर्ट करके एडिट करके फिर रख दिया, प्ले ही शॉर्ट कर दिया था, ऐसा मैंने सुना है। हाँ तो ये है, नहीं तो मैंने एक एग्जांपल लगा 1933-4-5 का। नेक्स्ट, ठीक है जी, नाउ वी आर एंडिंग। सर जी मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा, आखिरी वाला गाना मैं जब वहां जाऊंगा आप बजा देना, ठीक है, क्योंकि मैं उसमें थोड़ा सा मैं स्क्रॉल करना चाहूंगा। मास्टर मोहन, मास्टर मोहन वॉज अ कंपेनियन ऑफ अमृत केशव नायक। अमृत केशव नायक ग्रेट राइटर डायरेक्टर, गौहर जान के साथ इनका रिलेशन था। अच्छा। और बहुत ही टैलेंटेड, ही डाइड इन 1907, 1907 में तो वो गुजर गए एट द एज ऑफ 33। तो एक्चुअली ही वॉज अ गुरु ऑफ गौहर, ऐसा गुरु बोलते। और गौहर, गौहर जान का आपने सुना है ना, है ना, परदेसी सैया नेहा लगाए दुख दे गयो, आवन की अधिया दे गयो, सुध ले गयो, दुख दे गयो, परदेसी सैया नेहा लगाए दुख दे गयो, दैट वाज अ कंपोजिशन ऑफ अमृत। हाँ, कह के अमीरस लाखो अमृत दाखो, आखिर में लाइन आती है तो अमृत नाम आता है। हाँ हाँ हाँ, तो ये अमृत केशव नायक बहुत बड़े कलाकार, बहुत बड़े डायरेक्टर हो गए। In 1905 or 1906, he wrote a story, एक novel लिखी। The story, the title was MA बना के क्यों मेरी मिट्टी खराब की। MA बना के क्यों मेरी मिट्टी खराब की। So how he was concerned about the societies and so many other things, not even as a, बहुत ही talented था। उसका right hand जैसा उसका खास जिगरी था मास्टर मोहन। You can see his photo. He was playing a comedic role, comic role. Achha. But जबरदस्त गायक था, powerful voice, बहुत ही मीठी आवाज, बहुत ही सुरीलापन, गजब का आवाज। नारायण प्रसाद बेताब का पंडित जी का एक ड्रामा था महाभारत, बहुत मशहूर, कुछ 3-4 हजार बार खेला गया, ठीक है ना। उसका एक गाना है, वो है कोई तेरे काम ना आवे राम बिना, रेज उठी माया के कारण रत्न सो जन्म गवावे, कंचन कलश हीरा मोती से चुनी चुनी भवन बनावे, अंत में कुछ भी ना काम आवे, ठीक है। घर की स्त्रिया कहे मैं संग चलूंगी, धूत धूत धन खावे, अंत समय छिपी घर के भीतर सगपन मन से भुलावे, कोई तेरे काम ना आवे। तो इसी गाने से मैं एंड करना चाहूंगा। इसके बाद सर जी आप उसको नेक्स्ट स्लाइड कीजिए, गाने का टेक्स्ट है, फिर आप बजाना, मैं कुछ स्लाइड को स्क्रॉल करूंगा, ठीक है। मैं कहूं तब आप प्ले करना लास्ट वाला ट्रैक। हाँ एक मेरी क्वेरी है, बोलिए सर। ये मास्टर मोहन जो है, मास्टर मदन के बड़े भाई? नहीं नहीं नहीं, ये अलग है, ये गुजराती थे, नॉर्थ गुजरात के लिए, हमारे मोदी साहब के लिए। उनके भी बड़े भाई का नाम मिस्टर मोहन था। ये बड़े नगर कहीं थे? अच्छा, हमारे मोदी साहब का। हाँ जा, चाय भी पी होगी फिर इनमें। उनके नाना जी बेस कर। फिर तो चाय जरूर पी होगी। जी, चला दूँ? यस, मैं पहले बात पढ़ लेते हैं। कोई तेरे काम ना आवे राम बिना, रे दुखी माया के कारण रत्न से जन्म गवावे, कंचन कलश हीरा मोती से चुनी चुनी भवन बनावे,
तामे कक्षण द्रोही कार्यों को है एक पल से रहने का पाप घर की स्त्रियां कहे मैं संग चलूंगी भूत धन खावे अंत समय छुपी घर के भीतर सगपन मन से दर्श अपनी मार की नींद से सोता है परंतु कहीं पाप की आंधी धर्म के पहाड़ को हिला सकती है जो धर्म से ध्यान धरता है परमात्मा उसकी रक्षा करता है हे चंदा मैं तेरी रक्षा मैं करूंगा तेरी जगह साथी बन के मैं जाऊंगा परंतु हे भक्तनी तुझसे जरा भी आ जाने न दूंगा प्रेम की डोरी गले में डाल के बांधा मुझे जिस तरफ चाहा उधर भक्तों ने बच्ची क्या मुझे तार की दरबा कहीं पर प्रतिहारी मैं बना मान रखने के लिए अपना वचन पूरा किया हाँ, अपने भक्तों के लिए हर्ष घुसाना है सबूत दासी बनकर पैर भी इसका दबाना है सबूत गंदा देर क्यों हुई माफ करो ठाकुर जी की सेवा में थी पैर माफ किया मगर कोई ऐसी चीज गाओ जिससे लोग लालच और तृष्णा हमारे हृदय से निकल जाए कहा सकता Thank you so much, sir. एक कुछ question Q&A में पढ़ा हुआ ये थोड़ा सा coordination में मैं खुद operate सब करता हूँ ना तो बहुत होता है okay sorry technical glitches sir but thank you very much for staying on and sticking to the presentation we have taken long but I think it was long time but I think it was worth it bahut maza aaya humne jitni umeed ki thi usse kahin behtar aur ye bhi pata hai ki isme aur bhi bahut kuch hai jo hum keh nahi paya pesh nahi kar paye to hum ये जो ऑनलाइन सेशन है इसको विराम दे देते हैं या आप ऑनलाइन रखें जिनको ठीक है और हम लोग क्वेश्चन आंसर तो रखेंगे ही कुछ सवाल अगर है तो है ना हालांकि काफी लंबा समय हो चुका है वो है तो शिमाली जी बहुत बहुत बढ़िया प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा और बहुत इन्फॉर्मेटिव बहुत अच्छा लगा एक दो चीज मैं पूछना चाहता था इसमें ज्यादा करके हमारे को जो भी आपने सिंगर्स बताए इनकी जो वॉइस आप जिस तरह से आप भी हाईलाइट कर रहे थे कि वॉइस की पावर और वॉइस की मॉड्यूलेशन और उसका कंट्रोल बहुत बढ़िया है तो ये सब थिएटर से आ रहा है जी बिल्कुल जी मैं आपको बताऊं एक्चुअली आप देखोगे तो शुरुआत में जैसे शुरुआत में जो पारसी थिएटरिकल कंपनी थी ना उसमें के खुसरो का सिक्सटीज की बात करो तो उन्होंने उसी समय देखा कि भाई संगीत का इतना स्थान हमारे समाज में नहीं है तो उन्होंने दो
ग्रुप बनाए, जैसे आपका एक ये ग्रुप ही चल रहा है ना आप जो कर रहे हो, तो एक का नाम रखा नाटक उत्तेजक मंडली, अच्छा, और दूसरे का नाम रखा गायन उत्तेजक मंडली। आई विल टेल यू, गायन उत्तेजक मंडली वॉज द फर्स्ट टाइम टू पब्लिश द बुक्स ऑफ बातखंडे जी। ओके, तो आप समझ सकते हो कि वो कितने सेंसिटिव होंगे इसके लिए। उस समय उस्ताद आते थे बाकायदा। अगर आपने जयशंकर सुंदरी, अभी तो थोड़ा सो थोड़ा फुल मेरे ख्याल से हिंदी में अवेलेबल है, आप पढ़ना, कि 10-12 साल का लड़का जब कलकत्ता गया था घर से, नॉर्थ गुजरात से कलकत्ता गया था, तो इसको किस तरह से सुबह में जल्दी मार के उसको उठाते थे। 10-12 साल का लड़का, नींद नहीं खुलती है 4:30-5 बजे को, मार के उठाया, वर्जिश करवाई, ये करवाया, फिर तान पलटा लेने बिठा दी गए, रोता था, माँ याद आती थी। तो कितनी कड़ी मेहनत ये लोग करवाते थे। और जयशंकर सुंदरी के दादाजी थे वो तो द्रुपदीय थे। मतलब ये क्लासिकल म्यूजिक का ट्रेडिशन बेस बना, तो उनकी आवाज में ये पहले से, हर एक आर्टिस्ट की आवाज में ये पहले गाना तो उनके लिए, क्योंकि गाने के बगैर वो लोगों तक पहुंच नहीं सकते थे। तो हमने देखा होगा कि कॉमेडियन है लेकिन गाता बढ़िया है, मास्टर मोहन कॉमेडियन, कॉमिक ही थे लेकिन कितना बढ़िया गाते। अशरफ खान को गुजराती रंगभूमि का साइगल कहा जाता है, उसी प्रकार से भगवान दास का जब नाम देते हैं तो उसको संगीत रत्न बोला जाता है, संगीत रत्न भगवान दास। उनकी भी बहुत, और उनके तो प्राइवेट क्लासिकल रिकॉर्ड्स भी बहुत निकले रागदारी के। हाँ जी। अब है नाटक का गवैया, लोग मानेंगे कि नाटक है तो उसके कम इंपॉर्टेंस है या जो भी है। अच्छा बोलिए, कुड़े आंसर यू। हाँ, यस। अच्छा, दूसरा मैं पूछना चाहता था कि आपने एक ट्रैप की सिर्फ मेंशन किया है, पर मेरा ख्याल है कि इससे बहुत ज्यादा रिकॉर्ड्स नॉन फिल्मी लेबल से छपे हैं जो कि फिल्मों में यूज हुए हैं, और कम से कम 2 या 3 का तो लिस्ट मेरे पास है। सर जी, आपको याद होगा पिछले महीने और सो मैंने एक रिकॉर्ड का लेबल आपको व्हाट्सएप पे भेजा था। जी जी, मैं जो ये बात कर रहा हूँ ये मैं 1999 की बात कर रहा हूँ। ये मेरा जो बुक में आया था कंटेंट तब मुझे पता था, उसके बाद मुझे और भी काफी कुछ मिले हैं। तो ये है, आपकी बात सही है, और शायद ये भी हो कि उसके पहले का कोई मिल जाए। हाँ, ये भी हो जाए, लेकिन अभी तक की जो जानकारी है तो इसके हिसाब से ये एक है, पर ये तो 1999 का मेरा फाइंडिंग था। हाँ जी, हाँ जी, तो आप बिल्कुल सही है, काफी सर मेरे खुद के पास है, प्राइवेट रिकॉर्ड्स है जो फिल्मों में हमने पाए जी। और उनका ईयर ऑफ पब्लिकेशन पुराना है काफी, जो हाँ, कि बाद में फिल्मों में यूज हो गए। हाँ, ये इसमें बहुत सारी ये होगी, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कोई पॉपुलर रिकॉर्ड होगा उसको यूज कर लेते थे। कई बार ऐसा भी हुआ है कि आर्टिस्ट अनुबंधित होते थे किसी कंपनी में जी, तो उनका नाम नहीं लिया जाता था। तो ये सारी कुछ टेक्निकल लीगल ये भी थे। मैंने भी बताया कि सिराजुद्दौला में कैरेक्टर प्ले द आर्टिस्ट वाज अशरफ खान, द सॉन्ग्स वर रिलीज्ड इन वॉइस ऑफ द लल्लू भाई। ये तो कैमरे से जा रहा है, उन्होंने कभी किसी थिएटर या फिल्मों में कुछ नहीं, वो आगरा ग्राम बहुत बुलंद। जो म्यूजिक डायरेक्टर्स आपने कुछ लिस्ट किए हैं जो थिएटर में भी काम किए हैं और उसके बाद में फिल्मों में आए हैं, तो उनकी कुछ कॉम्पोजिशंस ऐसी हैं जो थिएटर से डायरेक्टली यूज किए हैं उन्होंने? हाँ, बहुत है। अच्छा, शुरुआत के तो ऑलमोस्ट सभी कॉम्पोजिशंस थिएटर से ही इंस्पायर्ड थे, उनकी टेक्निक भी वैसे ही थी। अच्छा, तो उन्होंने, आप देखोगे ना तो ये सारे, जैसे लल्लू भाई है ना, वो 30s में ही एक्टिव थे। आप देखोगे 30s के बाद, मतलब 40-41 के बाद शायद ही आपको उनकी कोई मूवी मिलेगी।
प्राणसुख नायक है वो 32, 33, 35 में हाँ, ही थे हाँ, उसके ऐसे ही थे लल्लू भाई नायक भी, लल्लू भाई तो ये सब 30, उसी में क्योंकि वो फिर चले नहीं. एक्चुअली क्या हुआ कि बाय द एंड ऑफ द फर्स्ट डेकेड ऑफ टॉकी ना धीरे धीरे सिनेमा के मीडियम ने अपनी एक अलग पहचान बनाना शुरू कर दिया. मैं इसको इस तरह से इंटरप्रेट करता हूँ कि पीपल रियलाइज दैट इट इज अ डिफरेंट मीडियम एंड इट इज हैविंग इट्स ओन स्पेशलिटी कैरेक्टरिस्टिक्स और पोटेंशियल. फॉर्मेट एक अलग है. हाँ जी, हाँ तो जो इसमें फिट हो गए वो ठीक है, नहीं हो पाए झंडे खान साहब थे और बाकी सब थे. हाँ जी, हाँ जी. तो वो थर्टीज में थे, वो पूरे थिएट्रिकल उसको ऊपर ही चलते थे और लोगों को भी शायद वो इतने पसंद नहीं आते. जैसे सिंगर्स लता भाई जब आई तो उसके बाद जो पुराने अच्छे गाने वाले थे लेकिन उनकी आवाज जिस प्रकार की नई एक ताजा आवाज निकली लता जी की, तो वो पुराने जो थे वो थोड़े से ये हो गए. तो इसमें खान मस्ताना है या गुलजीम दुरानी है. तो इसमें आप कैसे कहेंगे कि भी थिएटर का एक ऑडियंस है जो सिनेमा के ऑडियंस से अलग है? फिर इसका मतलब एक थिएटर पॉपुलर हुआ जो 1920s-30s तक काफी वो एक ही मीडियम रहा एंटरटेनमेंट का, और फिर जिस समय सिनेमा आ गया और टॉकी सिनेमा आ गया उसके बाद ऑडियंस भी चेंज हो गया. क्योंकि अगर आप कह रहे हैं सहमत हुआ हूं कि फिल्म बहुत ज्यादातर तीन चीजों से चलती है, एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट. नहीं हो तो वो आपको अपील नहीं करेगा. right. अब जो ड्रामा का थिएटर का जो एक ऑडियंस था ना, वो ऑडियंस एक तरीके से पूरी रात ड्रामा चलता है, उसका एक फॉर्मेट अलग है. अब उसमें आपको कैरेक्टर पिछले वाले को तो ज्यादा दिखाई नहीं देगी, तो वो ज्यादा विजुअल इफेक्ट पे डिपेंड करेंगे बाय एंड लार्ज. कई कितने लोगों को बहुत दूर का दिखाई देगा, ठीक है. लेकिन सिनेमा है तो उसमें क्लोजअप्स भी होते हैं, ये भी होते हैं, साउंड क्वालिटी भी अच्छी होती है. तो हम एक तरीके से समझते हैं कि भाई जब इंसान एक ऑडियंस जब दिखने को जाता है तो उसका माइंडसेट उस प्रकार से होता है. एक ही ऑडियंस, मैं खुद थिएटर को भी चाहता हूं, मुझे अच्छा लगता है और सिनेमा भी अच्छा लगता है. तो अलग है, इससे अच्छा ये है क्वालिटी या आर्ट का सत्यानाश करेगी. पर वे रिलक्टेंट शुरू में, जो आमतौर पे होती है ना, जो नई चीज होती है उससे लोगों एकदम से इट इज नॉट जनरली एक्सेप्टेड सो फास्ट. तो इस प्रकार से देख रहा है उसको. तो ये इसको एक बहुत कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है, आप इसको आइडेंटिफाई या सेग्रीगेट नहीं कर सकते. लोग आनंद लेना चाहते थे, वही आर्टिस्ट थे, लेकिन जब मीडियम ने अपना अच्छा ये होता कि अशरफ खान साहब बहुत अच्छे सिंगर थे, 62 तक अलाइव थे, ठीक है. लेकिन कब तक थे? रोटी 42, उसके बाद नहीं, फुल में भी थे. फुल में थे आसिफ की शायद, मेरे ख्याल से. हाँ, वो कुछ छोटा मोटा कुछ था. हाँ, वो मेरे ख्याल से इट वॉज अ मल्टी स्टार मूवी आई थिंक. मैं गलत भी हो सकता हूँ, देख लीजिए. सिनेमा में मैं थोड़ा सा कम जानकारी रखता हूँ. 45 तो अगर अच्छा ये होता कि ये लोग अपने आप को नए जमाने में ढाल लेते तो बढ़िया हो जाता, ठीक है. और क्या था, उनकी आवाज की गाने की शैली भी पुरानी थी. अब देखिए वीणा क्लब जी गा रहे, वो क्लासिकल बंदिश है. अब क्लासिकल बंदिश हमको स्टेज में गाते थे, वो मराठी ऑडियंस के लिए गाते थे, उनका एक अलग वर्क था. वो ऑडियंस उस प्रकार से ट्रेन हुई है. आज भी मराठी लोग संगीत नाटक देखते हैं, आज भी चलता है सब कुछ, वो ऐसे ही चलता है. लेकिन वी कैन नॉट जनरलाइज. आपने पूरा देश देखे वो जरूरी नहीं है, उसका अप्रिशिएट करेंगे लेकिन पूरा देखेंगे, कॉमर्शियलाइज होगा, लोग जाएंगे, ये जरूरी नहीं है. अप्रिशिएट करना अलग बात है और देखने जाना, उसको एक्सेप्ट करना, वो एक अलग बात. तो ये अपने आप को ढाल लेते शायद तो बहुत अच्छा था, पर ये बहुत
तकलीफ कहां हुई सर जी, देखो अशरफ खान साहब की बात मैं बात करता हूं, तो ही वॉज बॉर्न, उसके दो तीन बर्थ ईयर मिलते हैं, सम टेक्स्ट इज शोइंग, सम रेफरेंस इज शोइंग 1881 82, कोई लोग 1890s बोलते, तो मान लीजिए 1890 भी हो तो 1940 में वो 50-55 साल के हो, अब हीरो तो बन नहीं सकते, कैरेक्टर रोल ही करना पड़ेगा, रोटी में कैरेक्टर रोल ही है, हाँ, रहम न खाना है मक्कार जमाना, भुखिया जुलबल देर छीन ले रोटी, हाथ मार कर छीन ले रोटी, भीख मांगने से तो बेहतर है अच्छा है मर जाना, रहम न खाना, तो ये जो है ना, तो वो कैरेक्टर रोल ही प्ले कर सकते थे। अब 50 साल तक स्टेज पे पूरी नाइट नाइट काम किया, उनको एक सिनेमा के मीडियम में अपने आप को ढालना, वो शायद इन लोगों को इतना कंफर्टेबल नहीं महसूस हुआ होगा, ये तो सिर्फ हम केस ही कर सकते। अब जड्डे खान साहब उस्ताद थे, पर वो क्लासिकल उस्ताद थे, भले ही चित्रलेखा उन्होंने 10 भैरवी में किए थे, 11 राग कंपोजिशन, 10 गान, बट आप एक ही राग में वर्सेटाइलिटी नहीं लाओगे, कुछ करोगे, ठीक है, अब मिनील कमल मुस्काए भंवरा आप और मैं सुनेंगे, मेरा बच्चा नहीं सुनेगा। अब गाने वाले भी राम दुलारी और ये सब कैसे थे, पुरानी स्टाइल के थे, जो कोठे वाली और ये गाती, इस प्रकार की गायकी थी जी, नेजल वॉइस और पुरानी प्रकार की गायकी। नहीं मैं तो वो जो क्वालिटी है, जाहिर है आपने थोड़ा शार्पन किया है उसको इनके सिंगिंग का, लेकिन जो जो बुलंदी है, वो जो जो आपने एनेक्डोट सुना है ना कि तुम नीचे से गाओ जा करके, ऑडिशन जो हो रहा है कि ग्राउंड फ्लोर पे जाइए आप, हम थर्ड फ्लोर से सुनेंगे, ठीक है, तो माइक्रोफोन जब आता है और उसका कब इस्तेमाल शुरू होता है, ये मेरा सवाल था, क्योंकि इनकी आवाज बहुत बुलंद है, जब वो रिकॉर्डिंग भी कर रहे हैं तो लगता है कि गा रहे हैं खुले में, रिकॉर्ड के लिए नहीं गा रहे, इतनी बुलंद आवाज है, इसका जवाब मैं शुरू नहीं देते हुए दूंगा, नहीं देते हुए इसलिए कि मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है कब माइक्रोफोन का यूज हुआ शुरू, मैंने इस तरफ इतना ध्यान नहीं दिया, अब मैं दूंगा कहीं से ढूंढ, जिसमें एक हॉर्न में हमारा जो माइक्रोफोन आता है, पहले तो कार्बन वाला वो इसका वाला था ना, माइका वाला माइक्रोफोन आता था इसके अंदर, फिर 1925 से माइक्रोफोन से इलेक्ट्रिकल रिकॉर्डिंग शुरू हुआ, ग्रामोफोन रिकॉर्ड का, उसके पहले एकोस्टिक रिकॉर्डिंग था, बड़े से बोपू में आवाज जाती है, उसी में तबले की आवाज जाती है, हारमोनियम सारंगी की आवाज जाती है, एक ही में से, तो आप जितना आपने देखा होगा सर एकोस्टिक रिकॉर्डिंग में रिकॉर्ड आपको अच्छी दिखती है, एकदम शाइनिंग, साउंड क्वालिटी पुअर है, तो कई बार वो इट डिपेंड्स के हाउ द आर्टिस्ट वाज हैविंग द स्किल ऑफ थ्रोइंग द वॉइस। अब हर एक को पता नहीं था कैसे गाना है, माइक में कैसे गाना या बोलना, वो आज भी एक कला ही है। तो दलसुख राम जी को जब भावनगर बुलाया गया पूरा रीज लेकर के, तो महाराजा वो स्पेंडिंग द मनी, तो हुआ यूं कि जब उनके सामने वर्नाक्युलर सा माइक्रोफोन टाइप छोटा सा एक अरेंजमेंट था वो रखा गया, ऐसा बोला वो जो जिसके ऊपर वाइब्रेशन स्केच करके वो नीडल से इंस्क्राइब करते थे वैक्स की डिस्क पे, तो पहले ही जब उन्होंने गाना शुरू किया तान ली बहुत जबरदस्त, तो पूरा इंस्ट्रूमेंट सेटअप डैमेज हो गया, फिर दोबारा ट्राई किया गया, ये उनके ग्रैंडसन ने मुझे सुनाया है, who was born in 1929, passed away 2 years back, मतलब 90 साल तक हमारे परिचय था उनकी एज, and he was a director of बड़ोदरा AIR, पढ़े लिखे अच्छे थे, ये grandson की मैं बात करूं, कोई ऐसे नहीं थे, तो दोबारा फिर और सेटअप लगाया गया, फिर से गाना शुरू किया, फिर टूट गया डैमेज, जो 4-5 बार हो गया, ग्रामफोन कंपनी वालों ने मना कर दिया कि भाई आप कितना भी पैसा दो यार हम ये बर्बादी नहीं कर सकते, क्यों हमारे पास
सामान ही इतना नहीं है और ये तो बहुत ये हो रहा है, कुछ हम लेके आए कुछ पैर में, पर कितना सेशन बंद हो गए। अब मैंने बताया कि जितने हमारे रूलर्स थे ना वो विजनरी थे, उतने ही उनके दीवान और मंत्री सब विचक्षण होते थे। तो इनके जो दीवान थे ना वो सोचने, अब राजा ने बोला कि अब क्या किया जाए, दीवान को आप दीवान जी कुछ उसका हल निकालिए। तो दीवान ने सोचा पूरी रात, फिर उसने दूसरे मॉर्निंग किसी को बोला कि यार तू चार खवास लेके आ। खवास मतलब जो चंपी करते हैं शरीर को मालिश मसाज करते हैं, चंपी करने वाले को लिया, कितने चार लोग, पता नहीं मैं ऐसे बैठ पाऊंगा नहीं। और उसको ऐसा बताया गया कि दलसुख राम जी जब गाते हैं ना तो अपने घुटनों पे दो बाजू दो खवास को ऐसे बिठा, ऐसे अच्छा, और दलसुख राम जी के कंधे पे उसका हाथ रख ऐसे पीछे से, और जैसे ही दलसुख राम जी की आवाज ऊपर जाती थी दबा देते थे। कुछ थी। इसी प्रकार से लिए गए हैं रिकॉर्ड्स साउंड कंट्रोल करने के लिए। यही था अद्भुत कहानी, बहुत सारी कहानियां हैं सर इसमें। रिकॉर्ड्स आपने बहुत एग्जांपल्स सुनाए हमें उसके संगीत के, ग्रामोफोन रिकॉर्ड्स उसके भी बनते थे पूरे के पूरे नाटक के। हाँ। और उसके भी कुछ, उस पर भी कुछ कहना चाहेंगे आप? क्योंकि जब सौरभ मोदी को सुनते हैं हम और पृथ्वीराज कपूर को सुनते हैं तो लगता है कि वो तो वहीं से सीधे चलते चले आ रहे हैं, सिनेमा में घुस गए है ना। बिल्कुल, देखिए सर उस समय 1910-15 पूरा प्ले रिकॉर्ड होता था। उस समय के ग्रामोफोन रिकॉर्ड की एक साइड की प्लेइंग कैपेसिटी मैक्सिमम 3 मिनट 20 सेकंड के आसपास होती थी। तो इसका मतलब यह हुआ तो 12-15-20 रिकॉर्ड बनेंगे उसके, 20 रिकॉर्ड मतलब 40 साइड, 10 रिकॉर्ड मतलब 20 साइड, मतलब एक घंटे से ज्यादा, सवा घंटा। तो ऐसे बहुत सारे प्ले, और उस प्ले में सर जी पूरा जाड़ा एल्बम के अंदर रिकॉर्ड का जैकेट्स पार्ट 1, 2, 3, 4, 5, 6 ऊपर लिखा होता, उस पर वंडरफुल राजा रवि वर्मा जैसा चित्र, नल दमयंती, श्रवण कुमार जैसा मेरे पास है, श्री फरहाद में तो ये सारे वस्त्र निसार इनका है। तो ये पूरा का पूरा प्ले निकलता था, दो दो घंटे तक का निकलता था। हालांकि ये कुछ इसमें ऐसा था कि नाटक लंबा चलता था, उसके कारण ये भी था कि वंस मोर बहुत होते थे। आप समझते हैं कि ये नाटक 5 घंटा चला, 4 घंटा चला, वो 4 घंटे का प्ले नहीं होता था। कई बार 10-10 बार ही वंस मोर होते थे, बहुत 20-20 बार, 21-21 हाँ 20-20 बार होते थे। तो ये श्याम कथावाचक की आत्मकथा, तो इससे ये लंबा खींचता था। लेकिन आपके पास ये रिकॉर्ड्स है, है तो हम आएंगे तो सुना सकते हैं। बिल्कुल, कल ही चलिए हमारे साथ ही चलिए। मीना बाजार में जो जफर भाई हैं उनके पास प्लेयर्स के पूरे पूरे सेट्स हैं कुछ, मैंने अच्छा। मैंने खुद देखे हैं उनके पास है। एनीबॉडी एल्स ऑनलाइन पूछ लीजिए? हाँ, इफ देर आर एनी क्वेश्चंस ऑनलाइन फील फ्री टू आस्क। यस, वी डू हैव वन फ्रॉम एनोनिमस अटेंडी। डू वी हैव एनी इंफॉर्मेशन ऑन हाउ द साउंड वाज हर्ड इन द स्पेस ऑफ द थिएटर अपार्ट फ्रॉम द वंडरफुल एनेक्डोट ऑफ द वॉइसेस लाउडनेस? एनी सेंस ऑफ वेदर और नॉट दिस लिंक टू एकूस्टिक्स इन ट्रेवलिंग सिनेमास और फिक्स्ड सिनेमा हॉल्स? थोड़ा सा मुझे अनुवाद करके समझाता हूँ। ये कह रहे हैं कि क्या जो थिएटर के अंदर जो सिस्टम था साउंड को सुनने का, वो क्या हुआ करता था? वो वही जो माइक्रोफोन वाला मैं सवाल पूछ रहा था,
मान लीजिए कि माइक्रोफोन नहीं था तो सुनने का क्या सिस्टम हुआ करता था, है ना? ट्रैवलिंग सिनेमा में किस तरह का होता था और फिक्स सिनेमा में किस तरह का होता था सुनने का इंतजाम? अब मैं सिनेमा के बारे में थिएटर की बात कर रहा हूं, थिएटर की बात कर रहे हैं ये बेसिकली। आप थिएटर में, मैं आपको बताऊं कि हमारे यहाँ, मैं खुद सिविल इंजीनियर हूँ, आर्किटेक्ट भी पढ़ाता हूँ, तो जो हम हमारे प्लानिंग के अंदर, जो बिल्डिंग के प्लानिंग के अंदर जो एकोस्टिक्स का जो कंसेप्ट है ना, वो इतना हमारे पहले थिएटर वाले को नहीं था। एकोस्टिक्स तो काफी पुअर होता था। उसके नीचे ये ऑर्गन वाले और सब बैठते थे और उसके बाद एक खड्डा बनाया जाता था, पिट क्लास पब्लिक जिसको बोलते हैं, पिट में सब बैठते, ठीक है, और इसके बाद पीछे वाले जो होते हैं थोड़े हायरार्की में बैठते थे। शायद इस अरेंजमेंट में थोड़ा बहुत साउंड पहुंचने के, लेकिन एक बेसिक कंसेप्ट इनका यही था कि आपके फेशियल एक्सप्रेशन जैसे भी हो, प्रायोरिटी इज गिवन टू द साउंड, कि आप कितना मजबूत बोलते, क्योंकि नजदीक वाला ही होगा वही आपका फेशियल एक्सप्रेशन देख पाएगा। तो हालांकि हमें लीजेंड्स मिलते हैं कि इन्होंने ऐसा अभिनय किया कि सब रो पड़े, ये सब मिलते हैं, लेकिन मैं खुद उसको जब रेशनली समझता हूं ना, तो थोड़ा सा उसको एग्जैगरेटेड मान के चलता हूं। उसमें एक दिक्कत ये आती है कि जब इंसान बड़ी आवाज में बोलने की कोशिश करेगा तो उसका जो एक्टिंग होता, एक्सप्रेशन, पर्टिकुलर अभिव्यक्ति जिसको बोलते हैं, काफी सारे तान और मुर्कियां लेते थे, तो जो वो गाते थे तो कई बार ऐसा होता था कि तान लेते और ये सब क्लासिकल जो टेक्निकलिटीज है उसके अंदर आपके मुंह है, मुंह का कुछ एक्सप्रेशन बदल ही जाएगा। आपने भीमसेन जोशी को सबको देखा है कि कुछ गाते हैं तो कैसे मुंह के हाव-भाव बनते, अब कैरेक्टर रो रहा है और गाना गा रहा है, और अगर मुंह के एक्सप्रेशन बिगड़ गए जयशंकर सुंदरी, एक्चुअली जयशंकर सुंदरी के एक डॉक्टर थे, डॉक्टर त्रिलोकीकर, वो महाराष्ट्रियन थे और जयशंकर सुंदरी उन्हीं की मेडिसिन लेते थे, उनके पास जाते थे जो भी छोटा मोटा कुछ लेना हो। तो डॉक्टर त्रिलोकीकर वॉज महाराष्ट्रियन, ही वॉज स्पीकिंग वेल गुजराती एंड ही वॉज ऑल्सो रिलेटेड विद द मराठी, थे तो सारे थिएटर दिखते, तो किसी वजह से बाल गंधर्व से गुजारिश आई कि उनको मिलना है, तो बोले हाँ मैं जानता हूं, और फिर दोनों को उन्होंने मिलाया था। तो फॉर द लाइफ टाइम लेटर ऑन आप जहां पर भी देखोगे तो बाल गंधर्व ने जब उनका रेफरेंस दिया तो बोला कि जयशंकर मेरे गुरु जैसे, और जयशंकर ने जब रेफरेंस दिया बोले बाल गंधर्व मेरे गुरु जैसे, दोनों अब एक दूसरे को इतना सम्मान देते थे। तो बाल गंधर्व ने बोला कि जब मैं गाता हूं, क्योंकि प्रायोरिटी थी आपको थ्रो वॉइस करके गाना है और क्लासिकल बेस भी है, तो मैं कुछ माइनोट एक्सप्रेशन, तब जयशंकर ने बोला कि आप उसी में एक ही चीज कर सकते हो कि आप उस वक्त बिल्कुल अदा से अपना पल्लू चेहरे के ऊपर लाकर के वो एक्सप्रेशन को छुपा दो। पर वो वहां पे वो चीज नहीं मेरे को। सर जी मैं आपको एक और बात बताऊं, पारसी थिएटर के कंपोजिशन में, म्यूजिकल में बात कर रहा हूं, कंटेंट उसमें लाइटनेस है। अच्छा। वो इतने क्लासिकल हैवी नहीं थे, हालांकि मेरे पास है दरबारी, ये सब रागा में है। अगर आप उसको कंपेयर करोगे मराठी थिएटर के, सबसे हाईएस्ट प्योरेस्ट क्लासिकल फॉर्म एडॉप्ट हुआ है ना, उसका एक रीजन है, वो मैं आपको बताता हूं। वो रीजन आपने नोटिस नहीं किया होगा,
जो अर्ली पीरियड मराठी थिएटर तो उस समय के जो मेन कंपोजर थे ना वो थे भास्कर बुआ बखले। भास्कर बुआ बखले वो बड़ौदा के थे, उनके मामा थे, हमारे यहाँ रहते थे, उनके वहां पढ़ने को भेजा था। तो भास्कर बुआ वो आगरा घराना लायन, बहुत सब। एक मास्टर बसंत को पूछा गया था एट द एज ऑफ 90 कि भाई आपने अपनी जिंदगी में सबसे जोरदार गाने वाला किसको सुना, तो उन्होंने बताया कि गाने वाले तो बहुत देखे और सुने, लेकिन भास्कर बुआ जैसे सीने की जोरदार आवाज किसी की नहीं सुनी। ही डाइड इन 22 1920, आज 100 साल हुए, 100 साल पहले तो वो गुजर गए। तो भास्कर बुआ जो थे उनके कंपोजिशन क्लासिकल थे, एंड इट इज बिकॉज ही बिलोंग टू गुजरात एंड बड़ौदा, उनके अंदर कुछ ना कुछ फ्लेवर गुजराती गरबा की कुछ चाल और ये सब देखने को मिलता है। आपको एक ताज्जुब होगा, 1907 में पहली बार बाल गंधर्व रिकॉर्ड हुए। बाल गंधर्व वाज रिकॉर्डेड फॉर द बेका कंपनी इन 1907। उसमें एक गरबा ही गाई है गुजराती में, वो है गोकुल मा लई चालो उद्धव राजम ने, उन्होंने गुजराती गरबा गाया 1907 में। तो क्लासिकल बेस ज्यादा था भास्कर बुआ जैसे कंपोजर। उसके बाद तो बहुत सारे और लोग भी, अलादिया खान साहब भी कुछ तक है, अब्दुल करीम खान साहब गाते थे क्लासिकल म्यूजिक, नाट्य संगीत। तो आप देखो कि आमतौर पे काफी सारे लोगों ने महाराष्ट्र में जिस तरह से तिलक जी ने एक मूवमेंट शुरू की थी ना, कल्चरल मूवमेंट, तो इसमें भी क्लासिकल म्यूजिक और पॉपुलर मीडिया लाइक ए थिएटर, उसको जिस तरह से ब्लेंड किया गया, वैसा ब्लेंडिंग गुजराती या पारसी में इतना नहीं हुआ है। उनका ट्रेनिंग होता था बाकायदा, पर ये तो गवैये ही थे मराठी थिएटर वाले, तो बाकायदा विनायक राव जी तो आप क्या बोलोगे, नाट्य संगीत बोलोगे, ये बोलोगे, कुछ भी नहीं बोलता, वो तो गवैये ही थे। तो ये था एक फर्क, इसमें इतना हैवीपन रागदारी में शायद नहीं था, मैं कुछ गलत भी हो सकता हूं, लेकिन ये मैंने ऑब्जर्व किया। हाँ कुछ पर्दे बर्दे लगाते थे वो सब सुना है, और मैं ये जानना चाहता हूं कि मैं एक बात बता दूं, जो वंस मोर होता था ना तो पूरा गाना पूरा नहीं बजता था, वो की लाइन उसकी एक आध बार गाके वो छोड़ देते थे, लेकिन कई बार वो भी खुद मस्ती में आ गया तो बात और है, कलाकार खुद भी मस्ती में आ जाते थे। अब ये तो कौन जाने। हालांकि इससे मैं एक बात बताऊं सर जी, मैं एक बात बताऊं यहाँ पर, उस समय की एक ट्रेडिशन थी बेतबाजी, जिसमें डायलॉग आमने सामने होते थे। तो हम लोग ये समझते हैं कि भाई गानों पे ही वंस मोर होता था, वो तो खैर था ही, जाहिर सी बात है, म्यूजिक इज ए मोर पॉपुलर एलिमेंट ऑफ द ड्रामा, लेकिन कुछ डायलॉग्स के भी वंस मोर होते थे, क्योंकि वो इतने पॉपुलर ये सब थे। कुछ गुजराती में मैं फूल गया, अशरफ खान साहब का ही बेतबाजी मेरे पास है, तो बहुत वो अब क्या है, कितना समय है, क्या करे। मैं आपको बताऊं सर जी, हमने कितने मिनट का सुना होगा, आप बताइए कितने मिनट का सुना होगा। नहीं नहीं, म्यूजिकल कंटेंट 2-2.5 घंटे में हमने 21 मिनट का ही सुना। बिल्कुल, मैं बताऊं हमारे यहाँ मास कम्युनिकेशन जर्नलिज्म डिपार्टमेंट में दे आर इनवाइटिंग मी, तो मैं 6 घंटे, बीच में कुछ नाश्ता पानी का होता है, बट मॉर्निंग टू इवनिंग 6 घंटे का मैं वर्कशॉप लेता हूँ। और भी सवाल हो सकता होंगे तो हम आपसे पूछेंगे,
और उन सवालों को पहले पूछ लेंगे ताकि आप उसी हिसाब से अगली प्रस्तुति हम लोगों को देंगे, ठीक है? लेकिन बहुत मजेदार है और इसमें सिनेमा हम लोग जो ढूंढ रहे थे, हम जो चाहते थे, वही आपने दिया है हमें। जो कनेक्शन सारे साफ हो गए कि सिनेमा और पारसी थिएटर के बीच में या वेस्टर्न थिएटर के बीच में जो रिश्ता है वो कितना गहरा और कितना स्पष्ट है वो दिख गया इस प्रस्तुति में। सर जी मैं बताऊं, आपने बहुत सारे क्वेश्चन किए, मेरा क्वेश्चन यही होने वाला था कि कुड आई सेटिस्फाई योर रिक्वायरमेंट, जो सोचा, क्योंकि मैंने तो ऐसे ही आपके बताया था और मैंने बनाया। इतना आपके बारे में सुन रखा था उससे ज्यादा नहीं, नहीं बिल्कुल ऐसे में कि आपने, हम एक शुरुआत चाहते थे इस सीरीज की और वो शुरुआत आपने बिल्कुल सही तरीके से बनाया, बिल्कुल, क्योंकि ऑरिजिन कहाँ पे जाता है पीछे हमारी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का, हम जानते हैं 1800s के आसपास का ही थिएटर का हमारी हिस्ट्री मिलती है, उसके पहले की हिस्ट्री तो पता नहीं क्या होगी, लेकिन ये हिस्ट्री को आपने जिस तरह से कवर किया है और जिस तरह से उसको लाके लिंक किया है 1920s और 30s में सिनेमा के साथ, यही शुरुआत हम चाहते थे इस सीरीज के लिए, आपने बिल्कुल सही दिया हमारे को। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, थैंक यू। नहीं, ऊपर ऊपर है, रिकॉर्डिंग सेक्शन है ना।